So this is going to be our syllabus, and because I'll be teaching you the management, HR, operations and supply chain and marketing part, so usme obviously we'll start with defining an organization, what is management and management in organizations, then four functions of management, management roles, management skills, organization, internal external environment, planning, goal setting, the decision making, strategic management process, developing organization structure and design, and designing adaptive organizations, managing change and innovation, leadership and motivation. Ye hum management ke portion mein cover kar rahe honge. Then we'll be talking about the role of human resource management in organizational performance. Mainly we'll be covering this functions of HR, because this will relate to many of the HR things. Then process and method of job analysis, and then forecasting personal needs, recruitment and selection, training and development, performance management, appraisal, methods and processes, establishing the strategic pay plans, compensation and benefit, which is going to be part of the strategic pay plan, ethics, justice and fair treatment in HR management, labor relations and collective bargaining agent and unions. We'll be covering this thing. Then this is not our part. Operations management, maybe we'll be covering the operations management and supply chain. So operations actually hote kya hai? Location strategies, layout strategies, inventory management, ye kuch cheezein hum discuss karenge. We'll also be talking about the supply chain. Supply chain ke drivers kya hai? Balancing supply chain and demand, supply chain coordination, IT in supply chain management. So we'll be covering the syllabus of the CSS part. So introduction to marketing, in the market, developing marketing strategies and plans, scanning and the marketing environment, analyzing consumer markets, market segmentations, managing marketing information, branding, product life cycle pricing, and managing distribution channels. Ye hamara supply chain ke sath thoda sa overlap karega, and then integrated marketing communication. So ye sari cheeze hum jo hai isme cover kar rahe honge, and inshallah we'll try ki hum isme kuch na kuch jo hai wo kar sake. And at the end, if you'll have any questions, so we'll also be covering them. So aap abhi kya kar sakte ho ki aap the things that we are not covering, you can write down those questions, and at the end you're going to share with me those questions, and then we'll talk about them. Naye log jinhone join kiya unko main bata dun ki ye hamara business administration ka portion hai, in which we'll be covering marketing, HR, management and supply chain ka portion. So we'll start with management, because many of these things will be covered in the management portion. Okay, so first of all, who are managers? Managers are actually the people who look after the activities of the other people. Now ye baat zara gaur se samajhna, managers ka kaam hai dusre logon se kaam karwana. So for example, if there is some manufacturing going on, kuch cheezein ban rahi hain, kuch products ban rahi hain, to manager khud un products ko bana nahi raha hota, balki kya kar raha hota hai, someone who coordinates and oversee the work of other people so that organizational goals can be accomplished. So
ऑर्गेनाइजेशन में जो बंदा दूसरे की एक्टिविटीज को, जो भी उसके सबॉर्डिनेट्स होते हैं उनको ओवरसी कर रहा होता है, वो एक्चुअली मैनेजर होता है। सो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि मैनेजर का काम क्या है, तो मैनेजर का काम है दूसरों से काम करवाना, ठीक है। हाउ डिड दिस कम इन टू एग्जिस्टेंस मैनेजमेंट, वील टॉक अबाउट इट इन सेकेंड चैप्टर, बट ये आप यहां याद रख लें कि मैनेजर का काम है लेबर से या उसके सबॉर्डिनेशन में जितने लोग आते हैं उनसे काम करवाना, ठीक है। नाउ देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ मैनेजर्स। अगर हम इसको इससे देख लें तो कुछ लोग ऐसे हैं, ये एक तो ये पिरामिड बना हुआ है, व्हेन वी टॉक ऑफ द नंबर ऑफ पीपल एट द टॉप मैनेजमेंट, ये कम होते हैं। कम से मुराद फॉर एग्जांपल हो सकता है ये एक एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के लिए दे माइट बी फ्यू हंड्रेड, फोर फाइव हंड्रेड। मिडिल मैनेजर इस हिसाब से मे बी देयर इन थाउजेंड। लाइन मैनेजर्स दे आर इन फॉर एग्जांपल 50-60,000। और नॉन मैनेजर एम्प्लॉइज बहुत ज्यादा होते हैं, किसी भी रेशो से आप इसको देखो। सो पिरामिड इज सेइंग कि नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉई ज्यादा होते हैं, देन लाइन मैनेजर्स, मिडिल मैनेजर्स एंड टॉप मैनेजर्स। तो पिरामिड इज देयर बिकॉज जैसे जैसे आप हायरार्की में डाउनवर्ड आते जाते हो नंबर ऑफ पीपल आर इंक्रीजिंग। एंड जो चीजें हम पढ़ रहे हैं ये ज्यादातर मॉडल्स थ्योरीज दे आर डोमिनेटेड बाय द मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, ये थोड़ा सा ज़हन में रखना है। आजकल सर्विस इंडस्ट्री में थिंग्स आर लिटिल डिफरेंट, बट वो हम साथ साथ कवर करते रहेंगे। नाउ टॉप मैनेजर्स, अच्छा इससे पहले अगर आप मुझे थोड़ा सा एक चीज बताओ, बिकॉज मुझे लग रहा है वो मिसिंग पार्ट ना हो जाए। व्हाट इज एन ऑर्गेनाइजेशन? जी किसी को थोड़ा बहुत आइडिया है ऑर्गेनाइजेशन के बारे में? एनी एग्जांपल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन? देखो ऑर्गेनाइजेशन को डिफाइन जब किया जाता है, जी अब हैंड रेज ना करो बिकॉज मैं सिर्फ स्लाइड्स में होऊंगा, सो यू कैन जस्ट स्पीक, नो प्रॉब्लम। जी जी असन सर, एंड रजिस्टर्ड एंटिटी जो के प्रोड्यूस करियो, कुछ सेल करियो, कोई प्रोवाइड करियो सर्विस जिसकी वजह से उनको इन रिटर्न प्रॉफिट मिल रहा हो, so that would be an organization which is run by a higher management, and there would be a middle management and lower management. ठीक है। Actually, organization को जब हम define करते हैं, तो we define organizations as a deliberate structure of people to accomplish some specific purpose or goals. तो इसमें तीन चीजें हमारे पास इंपॉर्टेंट आ जाती हैं, ग्रुप ऑफ पीपल, डिस्टिंक्ट पर्पस और गोल, एंड हैव अ डिलिबरेट स्ट्रक्चर। देखो ग्रुप ऑफ पीपल एंड गोल यूजली दो चीजें तो हमें समझ आ जाती हैं, हाँ ठीक है ग्रुप ऑफ पीपल होगा एंड हाँ ठीक है गोल्स होंगे। एक थोड़ा सा सिनेरियो जरा ज़हन में रखो। लेट सपोज कोई एक्सीडेंट होता है रोड पे और उसमें कुछ लोग इकट्ठे होके उन जो विक्टिम्स को हॉस्पिटल लेके जाने का काम सोच लेते हैं कि हमने करना है। सो देयर आर अ ग्रुप ऑफ पीपल, एक एसेंशियल मीट कर लिया इन्होंने एंड दे हैव सम गोल, सम डिस्टिंक्ट गोल, उन्होंने उन लोगों को हॉस्पिटल लेके जाना है। But
कैन वी कॉल दोज ग्रुप ऑफ पीपल एन ऑर्गेनाइजेशन? नो, वी कांट कॉल देम एन ऑर्गेनाइजेशन. बट नाउ इमेजिन द सेम एक्टिविटी इफ इट इज बीइंग डन बाय 1122 पीपल, 1122 इमरजेंसी सर्विसेज. अगर वो लोग ये सेम काम करते हैं तो आर दे एन ऑर्गेनाइजेशन? Yes, they are known as organization because they have a deliberate structure to perform that activity. That is the difference between a non-organization and an organization. There can be multiple examples of organizations starting from Procter & Gamble, Unilever, and these things. So in order to manage these organizations, आपको ये स्ट्रक्चर चाहिए होता है. नाउ यू आर गोइंग बैक टू दीज पीपल, दीज लेवल्स ऑफ मैनेजर्स. अब यहां हमें जो जरूरत पड़ी मैनेजमेंट की वो तब पड़ी, आई एम सॉरी थोड़ा हम हैपहैज़र्ड जा रहे हैं, बट आई ट्राई एंड कनेक्ट एवरीथिंग एट द एंड. पहले बहुत कुछ साल पहले, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले, लोग घरों में काम करते थे, जिसको आजकल कॉटेज इंडस्ट्री कह देते हैं या अदरवाइज. सो क्या होता था कि एक सप्लायर जो है वो हर घर में कुछ चीजें सप्लाई करता था, कुछ चीजें इधर सप्लाई करता था, कुछ चीजें इधर सप्लाई करता था, और घर में लोग बैठे हुए प्रोडक्ट्स बनाते थे और फिर उनसे ये कलेक्ट कर लेता था और फिर यहां से कलेक्ट कर लेता था. इसने हिसाब रखा होता था कि किस जगह पे कितना सप्लाई की है चीज और किस जगह से कितनी चीजें वापस लेके जानी है. नाउ द सेम सप्लायर और अ बिजनेसमैन जो सप्लाई करता था चीजें, ही थॉट और शी थॉट कि क्यों ना हम ऐसे करें कि एक जगह बना दें बड़ी सारी, जहां हम लोगों को मटीरियल प्रोवाइड करें, मशीन प्रोवाइड करें, अदर फैसिलिटीज प्रोवाइड करें, एंड इंस्टेड ऑफ providing them material at their homes, they should come to a place to make things for us. So everybody started coming here in this place, which is known as a factory or an organization. जब यहाँ लोग आने लगे तो पहले तो बड़ा क्लियर होता था कि इतना मटीरियल इस घर में आपने दिया है और इतनी प्रोडक्ट इस घर से आपने वापस ले ली है. That initially there was no problem. So supply chain was enough. पर जब यहां लोग इकट्ठे होकर आने लगे तो कुछ लोगों ने ये क्लेम करना शुरू कर दिया कि ये प्रोडक्ट्स मैंने बनाई हैं, झूठ सच ये वो सारी चीजें, प्रॉब्लम शुरू हो गई. फिर जो बुरी प्रोडक्ट बन जाती थी वो किसी और के साथ लगा देते थे, जो अच्छी प्रोडक्ट बनती थी वो वहां लोग अपने पास रख लेते थे कि ये मैंने बनाई है. सो इन लोगों को एक्चुअली कंट्रोल करने के लिए, इन लोगों को पता चले किसने कौन सी प्रोडक्ट बनाई है, कितना पैसा कौन जाया कर रहा है, कितना मटेरियल कौन सा बंदा यूज कर रहा है, कौन क्या सेव कर रहा है, इन ऑर्डर टू डील विद ऑल दीज थिंग्स दे नीडेड अ पर्सन हु कैन ओवरसी देयर एक्टिविटीज, जिनकी एक्टिविटीज को एक्चुअली देखें. इसका काम सिर्फ इन लोगों को हैंडल करना हो, मैन हैंडल, जो मैनेजर का वर्ड है ना, इट केम फ्रॉम मैन हैंडलिंग. सो जब मैन हैंडलिंग करने के लिए आपने कोई एक और मैन रखा या कोई एक बंदा रखा, उसको आपने मैनेजर कह दिया. नाउ इन टुडेज ऑर्गेनाइजेशंस वी हैव दीज टॉप मैनेजर्स. ये कौन लोग होते हैं? दे आर द सीईओज, सीएफओज, सीएचआरओज, चीफ्स या डायरेक्टर्स या प्रेसिडेंट्स, ये लोग कुछ होते हैं. इनके स्ट्रक्चर में जब हम जाएंगे वी'ल टॉक अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, वहां ज्यादा डिटेल में बात करेंगे. ये क्या करते हैं, ये लोग एक्चुअली प्लान्स वगैरह बना के, ऑब्जेक्टिव जो गोल हमने कहा वो सेट करके इन लोगों को बता देते हैं कि आपने ये गोल्स अचीव करने हैं या करवाने हैं. ये लोग ट्रांसलेट कर देते हैं उन गोल्स को और देखते हैं कि दे मेक श्योर दैट दीज पीपल आर वर्किंग. And the first line managers make sure that actually operations level पे जहां actually manufacturing हो रही है वहां काम ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा.
Now, last thing, जो हम यहाँ देखेंगे, and then I'll answer a few questions. कि हुआ क्या, जब शुरू शुरू में मैनेजर की जरूरत पड़ी तो आप लोगों ने नेशनल ज्योग्राफिक्स एंड अदरवाइज देखा होगा कि असेंबली लाइन होती है. असेंबली लाइन पता क्या होती है, जब हम एक प्रोडक्ट यहां से बनाना शुरू करते हैं, फॉर एग्जांपल कार मैन्युफैक्चरिंग होती है, इट स्टार्ट्स फ्रॉम वन पॉइंट, एक कन्वेयर बेल्ट लगी होती है, एंड हो सकता है कि सिर्फ इसकी बॉडी जो है वो यहां बन रही हो और एक बंदा बैठा इसकी सिर्फ बॉडी बना रहा हो इस कन्वेयर बेल्ट के इस पार्ट पे. फिर ये बॉडी फर्दर नेक्स्ट बंदे के पास जाएगी, नेक्स्ट बंदा इस पे वो एक्सपर्ट होगा, फॉर एग्जांपल इसमें डोर लगाने का, वो इसमें डोर लगा रहा है. नेक्स्ट बंदे के पास जाएगी, वो इसको हो सकता है कि इसके जो ग्लास हैं या मिरर्स हैं या जो भी आप समझो वो लगा रहा है. नेक्स्ट बंदे के पास जाएगी, वो कोई और काम कर रहा होगा. सो ये जो लाइन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है जहां चीजें असेंबल हो रही हैं, इसको आज भी कहा जाता है और पुराने जमाने में भी कहा जाता था असेंबली लाइन, कि चीजें असेंबल हो रही हैं इन अ लाइन. इस लाइन को जो मैनेज कर रहा होता है, जो मैनेज करता था उस वक्त, उसको लाइन मैनेजर कहना शुरू कर दिया उस वक्त पुराने जमाने में, कि ये जो पूरी लाइन है मैन्युफैक्चरिंग की, इसको जो स्मूथली ओवरसी करता है इसकी एक्टिविटीज को, उसको लाइन मैनेजर कहते हैं. सो लाइन मैनेजर डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है नॉन मैनेजरियल स्टाफ के साथ या ऐसे मैन्युफैक्चरिंग या सर्विस वाले स्टाफ के लोगों के साथ. दैट इज व्हाई दिस पर्सन इज नोन एज लाइन मैनेजर पुराने जमाने में. आजकल इसका नाम जरा चेंज हो गया हुआ है. एक्चुअली अब लाइन मैनेजर सब उन लोगों को कहा जाता है जो किसी का भी इमीडिएट बॉस होता है. फॉर एग्जांपल कहना नहीं चाहिए बट आजकल ऐसे ही यूज होती है कि फर्स्ट लाइन मैनेजर्स के लिए ये लाइन मैनेजर है जो मिडल है, मिडल के लिए टॉप मैनेजमेंट जो है वो लाइन मैनेजर है. बिकॉज अब लोग इस तरह इसको शुरू हो गए कि लाइन में कौन सा मैनेजर आता है, बट एक्चुअली इट स्टार्टेड फ्रॉम असेंबली लाइन. सो ये तीन आपके पास लेवल्स जो हैं वो होते हैं. दीज आर द पीपल हु आर मेकिंग द ऑब्जेक्टिव्स, इनको बताते हैं, ये इनसे काम लेते हैं, ये इनसे काम लेते हैं, एंड द ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स आर अचीव्ड. इफ यू टॉक अबाउट बिजनेस, तो बिजनेस का मतलब होता है कि मैन्युफैक्चरिंग सर्विस या इन चीजों से आप चीजें बना के रेवेन्यू कमाए एंड प्रॉफिट कमाए. सो ये मेनली गोल्स यही होते हैं, या कुछ और गोल्स भी ऑर्गेनाइजेशंस के हो सकते हैं, उसमें हम मजीद देखते हैं. जी यहां तक किसी का कोई क्वेश्चन तो नहीं है? एक्सक्यूज मी सर. जी सर, मेरा क्वेश्चन है रिलेटेड टू द हायरार्की ऑफ मैनेजर्स. शुरू शुरू में जब हमने बिजनेस पढ़ा था, हमें बताया जाता था कि टॉप पे सीईओ सीएफओस वगैरह होते हैं, ठीक है. फिर आते हैं आपके मिडिल मैनेजर्स, फिर आते हैं आपके लाइन मैनेजर्स, फ्रंट लाइन मैनेजर्स. हमें बताया गया था कि जो मिडिल होती है वो निचली वाली हायरार्की और ऊपर वाली हायरार्की की मिडिल मैन होती है, उनमें कम्युनिकेशन बरकरार रखते हैं. तो अब जो आपने जो नीचे वाला पार्ट बताया ना, फ्रंट लाइन मैनेजर्स एंड नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉयज, तो नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉयज तो सारे वो वर्कर्स ना हो जो लाइन मैनेजर के नीचे लगते हैं. एग्जैक्टली वो सारे वर्कर्स हैं, जो मैनेजर्स नहीं है, वो जो हाथों से खुद काम कर रहे हैं, लेबर जो है सारी आपकी, दोज आर नॉन मैनेजरियल एम्प्लॉयज. यस ठीक है. तो और उन नॉन मैनेजरियल को ओवरसी करते थे लाइन मैनेजर्स. जी ऐसे ही है. लेकिन अब आप कह रहे हैं कि लाइन मैनेजर्स का कॉन्सेप्ट ट्रांसफॉर्म हो के फर्स्ट लाइन मैनेजर्स हो गया, मतलब जिसका इमीडिएट बॉस होगा वो लाइन मैनेजर कहलाएगा. जी अब एक्चुअली यूज ऐसे होता है, ऑल्दो इट्स अ मिसकंसेप्शन, बट लोग ऐसे यूज करते हैं. फॉर एग्जांपल कोई मिडिल मैनेजर होगा ना, तो इसको पूछेंगे कि आपका लाइन मैनेजर कौन है, तो वो कहेगा मेरा लाइन मैनेजर सीईओ है, फॉर एग्जांपल. तो कई दफा इस वर्ड को ऐसे यूज किया जाता है कि जो इमीडिएट बॉस है उसके लिए यूज कर लेते हैं. जी सर, तो एक तरह से द वर्ड सुपरवाइजर हैज काइंड ऑफ बीन रिप्लेस्ड बाय लाइन मैनेजर. इट इज अ मिसकंसेप्शन बट पीपल यूज इट लाइक दिस.
यस चलो ठीक है ना ओके सो नाउ व्हेन दीज पीपल आर मैनेजिंग ईच अदर व्हेन दीज पीपल आर मैनेजिंग ईच अदर देयर मेन कंसर्न इज दीज टू थिंग्स एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस इसके मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं and then we will take questions and we'll further talk about it now efficiency getting the most output from the least input ek jitne resources use karte hue output jiski zyada hogi usko aap keh denge ki wo efficient hai sirf isko dhyan mein rakhna main bhi aapko karwata hu Effectiveness is attaining organizational goals. ये दो words आपके ज़हन में होंगे। इस पे मैं आपको example बताता हूँ, then you'll help me understand these concepts. Now, for example, we have person A and we have person B. A and B जो हैं हमारे पास, they are two employees and both of them are using 8 hours per day, and everything else is the same. All other resources are the same. Both are using 8 hours a day. We are only talking about one resource, which is time. Now, this A person is making 20 t-shirts. ये manufacture कर रहा है 20 t-shirts or anything 20. जो person B है, he is producing 14 t-shirts. Now, using the same resources, A is producing 20 t-shirts, B is producing 14 t-shirts. कौन बंदा ज्यादा आउटपुट दे रहा है कम रिसोर्सेज को यूज करके जी चैट को इफ यू वॉन्ट थोड़ा सा वो करते हैं डिस्करेज बिकॉज ए ठीक है So, this is simple. Using the same resources with the least input. So, कौन ज्यादा efficient हुआ? हमने कहा A is more efficient. Fine. Now, हमारा जो business है, उसका goal ये था कि जब t-shirts बन जाएं, तो market में जाएं, market में जाके sale हो जाएं, और sale होने से हमें revenue आए, और हमारा प्रॉफिट बने सो रेवेन्यू वॉज आर मेन गोल और द प्रॉफिट वॉज आर मेन गोल नाउ व्हेन वी टेक दीज टी शर्ट्स 20 फ्रॉम हियर एंड 14 फ्रॉम हियर टू द मार्केट ये 14 की 14 एकदम सेल हो जाती है विदाउट एनी इशू बट इस 20 में से वी आर ओनली एबल टू सेल 10 टी शर्ट्स बाकी 10 में कोई फॉल्ट आ गया या कोई ऐसा इशू हो गया या कोई ऐसा मसला हो गया सो गोल अचीवमेंट की सेंस में हु इज मोर इफेक्टिव व्हिच एम्प्लॉइज वर्क इज मोर इफेक्टिव बी का सो दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस नाउ इनके साथ प्रॉब्लम क्या है इन दोनों चीजों को हम क्यों इकट्ठा डिस्कस कर रहे हैं प्रॉब्लम ये है कि इफ वी कीप एवरीथिंग द सेम व्हेन यू ट्राई एंड इंक्रीज एफिशिएंसी द इफेक्टिवनेस डिक्रीजेस इसको कहते हैं कि जो आपस में रिलेशनशिप है दैट इज पैराडॉक्सिकल रिलेशनशिप इफ यू ट्राई एंड इंप्रूव वन द अदर डिक्रीज If you try and improve the effectiveness, you might have to suffer with efficiency. तो जब आपने इनका बड़ा अच्छा बैलेंस रखना होता है फॉर एग्जाम्पल अगर एक जो इंप्लॉई है वो दिन की 100 टी शर्ट बना रहा है वो बड़ा एफिशियंट तो है बट उसमें से सेल एक भी नहीं होती तो इफेक्टिवनेस जीरो है बिकॉज वो जितनी जल्दी करता है उतना प्रोडक्ट खराब बना देता है दूसरी तरफ अगर एक बंदा है जो बहुत अच्छी टी शर्ट बनाता है बट वो सारे दिन में बल्कि 3 दिन में एक टी शर्ट बनाता है तो अगेन वी आर इन ट्रबल
सो एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस का आप बैलेंस मेंटेन कर सकते हो, बट दूसरी तरफ इफ यू इन्वॉल्व सम काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी और सम काइंड ऑफ टेक्निक और सम काइंड ऑफ मैनेजमेंट टूल, देन यू कैन इंक्रीज बोथ ऑफ देम और वन ऑफ देम कीपिंग द अदर वन एट द सेम लेवल. लास्ट एक थॉट आपके लिए, मुझे आप बताएंगे भी, जो एक मशीन कारपेट बनाती है और एक हैंडमेड कारपेट होता है, आप मुझे बताओ कि द मशीन और द मैन, विच वन हैज मोर कैपेसिटी टू गिव यू गुड स्टिचिंग. जी सुबीन. The machine has more capacity. Exactly. But which carpets are more expensive? The handmade ones. Handmade ones. Labor ज़्यादा लगती है. Now, actually, वो पता क्या रहा होता है? अगर देखो handmade carpet जो 40 days में एक carpet बन रहा है बड़ा सारा, और machine has the capacity to make 40 carpets within no time. So, अगर आप हैंडमेड कारपेट की प्राइसिंग ज्यादा नहीं रखेंगे, उसका ब्रांड इमेज वो वाला नहीं रखेंगे, तो हैंडमेड काम करने वाला बंदा जो है वो ना इफेक्टिवनेस में आ रहा है ना एफिशिएंसी में आ रहा है. तो जो आपने एफिशिएंसी एक्चुअली लूज की है उसके हैंडमेड होने की वजह से, वो आप उसकी इफेक्टिवनेस से कवर करते हो. सो यू आर मेकिंग अ बैलेंस. मैनेजर का काम ये है इन दोनों में बैलेंस रखे और इन दोनों को कोशिश करे कि इंक्रीज करता रहे. लास्ट थिंग ऑन द स्लाइड, देखो प्रोडक्टिविटी है ना, अगर इफ ऑल ऑफ अस, ऑल 12-13 ऑफ अस, वी वांट दैट विदाउट एनी टूल हमें एक जो आपका रूम है, क्लासरूम है, उसका जो फ्लोर है वो डिसमेंटल करना है विदाउट एनी टूल, it is going to take us years, aur phir bhi shayad hum, I'm sorry to say, but nakhun apne todwa lenge, we will not be able to do it. But what if they give us small hammers, all of us have very very small hammers, then we might be able to do it within 2 days. But what if we get a bigger hammer, all of us, we'll do it within I think one hour. What if we get a crane, then none of us is needed, only one person for few seconds or maybe few minutes is needed. So is tarike se jab aap tools and technology add karte ho to aap efficiency effectiveness ko increase kar sakte ho, but without introducing any tool you can only keep a balance between the two. You cannot increase the one while keeping the other one at the same level. So ye main concerns hote hain manager ke, ye do concerns hote hain, efficiency and effectiveness, ke jo bhi cheez ho rahi hai wo theek tarike se ho sake. Now agar aap dekhen khud padhenge to I think efficiency means low wastage when you are using resources. जितने कम resources को waste कर रहे हो उतने आप efficient ज्यादा हो. Effectiveness means goal attainment. High goal attainment means high effectiveness. So manager के concern होते हैं लोगों से काम करवाते वक्त कि कम से कम resources में ज्यादा से ज्यादा काम हो और जो काम हो रहा है वो अच्छा हो ताकि goal achievement ठीक हो सके. So these are two main concerns of the management or the managers. Now this is a simple. अब क्या हुआ जब management emerge हुई, बहुत सारे लोगों ने इस पे point of views दिए, तो different approaches आई. This approach is known as functional approach. Functional approach simply ये कहती है कि व्हाट आर द मेन फंक्शंस
that managers perform. So इसको याद रखने के लिए अगर आप पोल का याद रख लो, वैसे पोल्क है POLC, because this is going to give you the sequence भी यही होता है इसका, और otherwise भी जो है वो इसको याद. कुछ लोग इसके सामने ए लगा के एक और फंक्शन ऐड कर देते हैं जिसको अश्योरेंस कहते हैं, बट ये कुछ बुक्स में एडेड है, ज्यादा बुक्स में एडेड नहीं है. सो रिमेंबर इट विद पॉल्क. व्हाट डू वी मीन बाय पॉल्क? द प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग एंड कंट्रोलिंग. इसको समझने के लिए प्लीज थोड़ा सा हम इस पे टाइम लगाएंगे. प्लानिंग जो है, प्लानिंग हम पास्ट के लिए करते हैं या प्रेजेंट के लिए? फ्यूचर के लिए सर. फ्यूचर के लिए, ठीक है. सो प्लानिंग इज ऑलवेज फॉर फ्यूचर. इट मे बी फॉर नियर फ्यूचर विच इज अ फ्यू डेज, मे बी फॉर फ्यू मंथ्स, मे बी फॉर 5 years और 10 years. जब हम शॉर्ट टर्म प्लानिंग करते हैं कि आज क्या करना है, इस वीक में क्या करना है, तो उसको हम ऑपरेशनल प्लानिंग कह देते हैं. दैट वी विल टॉक अबाउट इन सम अदर चैप्टर. जब हम 4-5 years की प्लानिंग करते हैं तो उसको हम स्ट्रेटेजिक प्लानिंग कह देते हैं या लॉन्ग टर्म प्लानिंग कह देते हैं. ओके, सो प्लानिंग इज फॉर फ्यूचर. प्लानिंग एक्चुअली आपका वो डॉक्यूमेंट है, वो ब्लूप्रिंट है जिस पे आपने वर्ड्स की फॉर्म में, डायग्राम्स की फॉर्म में कुछ लिखा हुआ है कि हाउ यू आर गोइंग टू गो अबाउट योर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन. डिफाइनिंग गोल्स, व्हाट डू यू वांट टू डू, एस्टैब्लिशिंग स्ट्रेटजीज टू अचीव गोल्स, डेवलपिंग प्लान्स टू इंटीग्रेट एंड कोऑर्डिनेट एक्टिविटीज. बट इन सिंपल वर्ड्स, आप सारा काम करने के बाद एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करते हो जिसमें आपने आने वाले टाइम के लिए अपना एक्शन लिखा हुआ होता है, अभी आपने किया नहीं है. व्हाट डू यू वांट टू डू इन फ्यूचर इज रिटन इन दैट डॉक्यूमेंट और इन दोज डॉक्यूमेंट्स. दैट इज प्लानिंग. नाउ प्लानिंग में आपने लिख लिया कि क्या करना है एंड ये सारी चीजें. ऑर्गेनाइजिंग को याद रखने के लिए आपने ये बहुत वर्ड सुना होगा, 5 W's and 1 H. 5 W's 1 H. ये किसी भी चीज को आंसर करने के लिए भी बड़ी अच्छी अप्रोच होती है. व्हेन यू डिसाइड बेस्ड ऑन योर प्लानिंग, व्हेन यू डिसाइड अबाउट 5 W's and 1 H, यू आर एक्चुअली ऑर्गेनाइजिंग. व्हाट आर 5 W's? What do you want to do? Where do you want to do it? Who is going to do it? Why do you want to do it? And then one is how you want to do it. So when, where, why, who, what is the 5 W's, and how is the 1 H. So when you answer these things, these 5 W's and 1 H, based on your planning, you have actually organized. Aapka organization ka function is this one. Now, in order to go according to your plans, you need someone to lead you. For example, मैं आपको लीडिंग का मैकेनिज्म यहां से समझाता हूं. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज अ पॉइंट बी एंड दिस इज अ पॉइंट ए. यू वॉन्ट टू गो फ्रॉम ए टू बी, यू वॉन्ट टू रीच फ्रॉम ए टू बी. लीडर का क्या काम है? लीडर इज गोइंग टू लीड यू, लीड ऑल द इंप्लॉइज, ऑल द पीपल हु आर इन्वॉल्व इन looking after the goals. Leader is going to lead you towards the point B. Leader ka ye kaam hai ki aapko yahan se chalana shuru kare
गाइड करते करते लीड करते करते आपको बी पॉइंट तक ले जाए. इसका मतलब ये भी है कि लीडर शुड बी नोइंग ऑल द पाथ एंड ऑल द प्लानिंग एंड हाउ टू अचीव दीज गोल्स, उसके लिए बड़ा जरूरी है. तो लीडरशिप के चैप्टर में जाके हम इंशाल्लाह लीडरशिप की ज्यादा बातें करेंगे, बट समबडी शुड बी देयर जो आपको गाइड करे कि क्या काम करना है एंड कहां तक कैसे पहुंचना है. नाउ द लास्ट पार्ट, द कंट्रोलिंग, मॉनिटरिंग, कंपेयरिंग एंड करेक्टिंग वर्क. अब इसी डायग्राम में जरा हम समझते हैं कि कैसे जो है वो कंट्रोलिंग करनी है. देखो जो एम्प्लॉई है वो किसी हद तक उसको ज्यादा चीजें नहीं पता. नाउ कंट्रोलिंग का मैकेनिज्म, अगर ये बात आपको समझ आ जाएगी तो कंट्रोलिंग बड़े अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी. नाउ कंट्रोलिंग इज कि जब आपका एम्प्लॉई यहां से स्टार्ट हुआ, आपने उसको लीड कर रहे हैं, बट समवेयर डाउन द लाइन वो जाते जाते इधर को निकलने लगा है. Controlling is you need to keep that person within some limits. These are your limits. So what you're going to do, whenever people are going out of this limit, you need to bring them back. Suppose ye bahut hi deedha aadmi hai and ye kuch der baad phir deviate hone lagta hai, you're going to bring him or her back. And again, by keeping him within the limit, Lahore Fort is situated in you need to keep this person within the limits. So this is the controlling part. So planning, aapne ek rough document ya ek accurate document bana liya ki aapne kya karna hai. Organizing, usko kaun karega, kab karega, kahan karega, kaise karega. When you answer the 5 W's and 1 H, aap organize kar rahe ho. Now somebody will be there to take people from one point to another point that is leading, and then you need to keep everybody within certain limit in order to reach from point A to point B. These are these four functions of management. Jo aapka kabhi kabhi ye question aa bhi jata hota hai. So these are these four functions. Please, isme koi question hai to kare. Okay, so अब आप इसको वो देख लोगे बाद में, because you have a clear understanding के ये चार functions क्या है. Now this is another approach which is known as the role approach. मैनेजमेंट रोल्स, इसके लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात समझना जरूरी है. लेट्स गो बैक टू आवर टाइटल पेज. आप यहां देख रहे हो कुछ हैट्स बनी हुई हैं. ये मैनेजमेंट या मैनेजर के लिए हैट्स बनाई हुई हैं. व्हाट डू वी मीन बाय दीज डिफरेंट हैट्स? कोई थोड़ा सा आइडिया देगा हमें? सर, डिफरेंट हैट्स डिफरेंट कैटेगरीज के लोग पहनते हैं. जैसे कंस्ट्रक्शन वर्कर हेलमेट पहनेगा, ओके, और जो एग्जीक्यूटिव या सीईओ होगा वो उससे कोई डिफरेंट हैट पहनेगा. उससे वो डिफरेंट क्लासेस और डिस्टिंक्शंस होती हैं लोगों के बीच में. ओके, ठीक है. हाँ जी, एनीबॉडी एल्स? क्विक. अच्छा, थोड़ा सा मैं आपसे अगर डिफर कर जाऊं. देखो, one person, for example you, me or anybody, although we are one person, but we have different roles in our lives. For example, I might be a brother to someone,
I might be a son to someone, I might be a husband to someone, I might be a father to someone, I might be a friend to someone. Now, hota kya hai? Ek hi banda, when we are with our parents, we are wearing a different hat because we are performing a different role. We are performing a role of a daughter or a son. The same person, when they are with their friends, they are wearing a different hat. The same person, when they are with their spouse, they are wearing a different hat. The same person, for example, you and me, when we are studying, we are wearing different hats. So, managers kya karte hain? Managers ko bhi ek time pe different hats pehna pad sakti hain. The same person can be found or should be having these different roles. Same person. Maslan, ye teen uske major roles hain. Interpersonal roles, informational roles, decisional roles. Intra and inter ka difference zara mujhe batayenge aap log? ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप रूट वर्ड्स को याद रखो. इंट्रा इज विद इन, इंट्रानेट. फॉर एग्जांपल एक ऑफिस है, उसका आपस में जो टेलीफोन्स कनेक्टेड हैं उसको इंट्रानेट कह देते हैं. बट व्हेन वी से इंटर, इंटर मींस विद वन अनदर, नॉट विद इन वन सेल्फ बट वन अनदर. सो इंटरपर्सनल का मतलब है लोगों के साथ, दूसरे लोगों के साथ आपके क्या क्या रोल्स हैं. सो वहां आपके पास जो रोल्स आ जाते हैं, हेड, लीडर एंड लायजॉन्स. फिगर हेड का मतलब है कि जब भी इंप्लॉइज को कोई जरूरत पड़ती है तो हु आर दे गोइंग टू गो टू. फॉर एग्जांपल इन आवर फैमिलीज we have a figurehead. We talk to our parents, we talk to our grandparents, we talk to our elder siblings. So, koi figurehead hai na, ki jab bhi koi problem aayi hai, kis se baat karni hai? Manager se baat karni hai. So, manager should have this role or should have this capacity that he should be capable enough or of acting as a figurehead. Ye role usko ada karna aana chahiye. Then we said, लीडर. ऑब्वियसली अगर जब तक मैनेजर खुद अच्छा लीडर नहीं होगा, एंड एज वी ऑल्सो टॉक्ड अबाउट दैट वन ऑफ द इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ अ मैनेजर इज लीडिंग, तो अच्छा लीडर नहीं होगा तो वो अच्छे तरीके से लीड नहीं कर सकेगा. दैट मींस उसको लोगों के लिए लीडर भी होना लाजमी है, लोगों को पता हो कि हमने किसको फॉलो करना है. एंड देन लायजॉन. लायजॉन यूजली हम ये करते हैं कि आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन जब किसी के साथ आपने रिलेशनशिप्स रखने होते हैं, वो जो रोल होता है एक मैनेजर का, वो लायजॉन का रोल होता है. रिलेशनशिप्स और कनेक्शंस विद आउट पीपल आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन. सो ये तीन रोल्स इसके इंटरपर्सनल रोल्स होते हैं. देन देयर आर इंफॉर्मेशनल रोल्स, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है. इंफॉर्मेशन को मॉनिटर करना, इसकी मैं एक दो एग्जांपल्स आपको बताऊंगा तो फिर आपको जरा क्लैरिटी आएगी कि इससे मतलब क्या है. इंफॉर्मेशन को डिसिमिनेट करना, कहां और किसको ये इंफॉर्मेशन चाहिए एंड कब चाहिए. एंड स्पोक्सपर्सन. देखो फर्स्ट ऑफ ऑल मॉनिटरिंग इंफॉर्मेशन. बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन होती है ऑर्गेनाइजेशन की विच यू डू नॉट वॉन्ट people to know outside the organization, or sometimes within the organization you do not want people to know. Iski example dekho ke jab bhi Apple ya Samsung ne apna naya model launch karna hota hai, har saal ho raha hota hai takriban, aap zara thodi si monitoring ka strictness dekho ke although वो 6-7 मंथ्स पहले उसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाती है और साल 2 साल पहले उसकी साल पहले डिजाइनिंग शुरू हो चुकी होती है, बट स्टिल बिफोर इट इज ऑफिशियली लॉन्च्ड
किसी बंदे को सही पता नहीं होता दुनिया में कि कैसा मोबाइल आ रहा है। हाँ, कंपनी खुद थोड़े थोड़े टीजर्स छोड़ती रहती है, बट चाइना में बन रहा होता है, ताइवान में बन रहा होता है, डिजाइन कैलिफोर्निया में हो रहा होता है, बट दे कीप देयर इंफॉर्मेशन वेरी सीक्रेट। सो ये किसका काम है? ये मैनेजर का काम है इंफॉर्मेशन को मॉनिटर करना, और कब फिर उसमें कब इंफॉर्मेशन को डिसिमिनेट करना है। द सेम इंफॉर्मेशन इज डिसिमिनेटेड व्हेन दे लॉन्च देयर न्यू मोबाइल फोन। ये कौन करता है? ये भी एक्चुअली मैनेजर ही करता है। और किस वक्त डिसिमिनेट करना है सारी चीजें, ये मैनेजर ही कर रहा होता है। अगर आपको याद हो तो स्टीव जॉब्स खुद नए मोबाइल फोन या आईपॉड वगैरह का इंट्रोडक्शन देने आता था। द सेम वे ही और शी इज अ स्पोक्स पर्सन। आपने देखा कभी भी जब कोई प्रॉब्लम आता है, पेट्रोल की प्राइसेस कम हो रही हैं, तो वो कहते हैं ओग्रा का स्पोक्स पर्सन बात कर रहा है। सो ऑर्गेनाइजेशन को इंफॉर्मेशन पब्लिक को देने के लिए या अदरवाइज जो रिप्रेजेंट कर रहा होता है बंदा, वो भी मैनेजर ही होता है। तो यहां मैनेजर के जो तीन रोल्स हैं, वो मॉनिटर का रोल भी आता है, डिसिमिनेटर का रोल भी आता है, स्पोक्स पर्सन का रोल भी आता है। देन वी हैव द डिसीजनल रोल्स। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना, बिकॉज हर टाइम वो डिसीजन ही कर रहा होता है एक्चुअली। लेकिन मेनली किन चीजों में डिसीजन कर रहा होता है? डिस्टर्बेंस हैंडलर। किसी एम्प्लॉई में प्रॉब्लम आ गया, किसी सबॉर्डिनेट में प्रॉब्लम आ गया, कोई डिजास्टर आ गया, कोई हो गया, उस डिस्टर्बेंस को उसने खुद ही हैंडल करना होता है। देन रिसोर्स एलोकेटर, कितना मटेरियल, कितना रिसोर्स, कितना पैसा किस बंदे को कब कहां क्यों जाएगा, रिसोर्स क्या क्या एलोकेशन करनी है, वो सारा चीज जो है वो मैनेजर ही कर रहा होता है। एंड देन इफ देयर इज एनी नेगोशिएशन इन्वॉल्वड, द मैनेजर इज द पर्सन हु हैज दिस रोल ऑफ नेगोशिएटिंग थिंग्स। सो दीज आर दीज मेन थ्री रोल्स, बट ओवरऑल 9-10 रोल्स दैट अ मैनेजर शुड परफॉर्म। और ये जो रोल्स हैं, दे वर गिवन बाय मिंट्सबर्ग साइंटिस्ट। तो कई दफा जो क्वेश्चन आता है वो आता है, What are the Mintberg's managerial roles? So that is this question. Ji, please question. Okay. No question. Sir, 20 marks के लिए हम इस question को कैसे लिखेंगे? Like, इस पे तो hardly 1.5 to 2 pages आएंगे। देखो, अगर आप इस पे, these are 9 headings, so if you consider each heading being 2 marks, तो आप आराम से लिख सकते हो। ठीक है सर। ठीक है ना? So question answer करने का जो है वो जितना मर्जी आप एक्सटेंड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल लीडर में लिखने लगो तो लीडरशिप इज वन एरिया दुनिया में जिसमें सबसे ज्यादा काम हुआ है। सो लिखने को आप बहुत कुछ लिख सकते हो, इसके साथ आप चीजें एसोसिएट कर सकते हो। गिव एग्जाम्पल्स, एंड फॉर एग्जाम्पल मैंने हैट की बात की, वो आप इंक्लूड कर सकते हो। सो दिस इज हाउ यू कैन इंक्रीज योर द लेंथ ऑफ योर क्वेश्चन। ये एक्चुअली मिंट्सबर्ग के रोल जो हैं उनका ही बताया हुआ है कि व्हाट मैनेजर्स एक्चुअली डू। वो इंटरेक्शन करते हैं, मसलन उनके पास लोगों से इंफॉर्मेशन लेते हैं, ऑर्गेनाइजेशन से इंफॉर्मेशन लेते हैं, एक्सटर्नल कॉन्टेक्ट से इंफॉर्मेशन लेते हैं, ये डेटा इकट्ठा करते हैं अपने दिमाग में या अदरवाइज। देन रिफ्लेक्शन, they think over that data or those concepts, and then based on their thinking they take the action. So data, thinking, action, interaction, reflection, action,
This is how they are actually performing their duties. Now, another approach is the skill approach. Skill approach actually क्या कहती है, यहां से हम देखते हैं. ये कहती है कि तीन किस्म के skills हैं और तीन किस्म के हमारे पास managers हैं. तो किन के लिए कौन सी skills are very very important. First we will try and understand कि skills होती क्या है. Technical skills. Again मैंने आपको बताया ना, manufacturing से ज्यादा आया है. तो technical skills वो skills हैं जो actually machines को चलाने के लिए या machines को repair करने के लिए या machines के लिए use होती हैं. Technical skills. Now technical skills ज्यादा कहां required होती हैं, जिन लोगों ने directly machine के साथ deal करना है. Machine के साथ ज्यादा कौन deal कर रहे होते हैं? Laborers, non-managerial staff. बट उन नॉन मैनेजरियल स्टाफ को सबसे ज्यादा लुक आफ्टर कौन कर रहा होता है? फर्स्ट लाइन मैनेजर या लोअर मैनेजर जिसको कहते हैं. सो टेक्निकल स्किल जो है वो इन तीनों लेवल ऑफ मैनेजर से सबसे ज्यादा चाहिए इसको. ह्यूमन स्किल्स क्या है? हाउ टू वर्क विद एंड थ्रू पीपल. लोगों के साथ कैसे बात करनी है. फॉर एग्जाम्पल, हाउ डू पीपल मोटिवेट, हाउ डू दे फील गुड अबाउट समथिंग, हाउ डू दे फील बैड अबाउट समथिंग, हाउ डू दे फील थ्रेटन्ड अबाउट समथिंग, हाउ डू यू हैव टू टॉक टू अदर पीपल. इफ यू हैव दीज स्किल्स, दे विल बी नोन एज ह्यूमन स्किल्स. तो ह्यूमन स्किल्स कहाँ चाहिए? ये तीनों लेवल्स पे चाहिए. टॉप मैनेजर्स को भी चाहिए, मिडिल मैनेजर्स को भी चाहिए एंड lower managers को भी चाहिए. But they are more important for middle managers. Although सबके लिए equally important है, because इनका क्या problem है? Middle managers are the ones who are going to connect them and them. So इनका बहुत ज़्यादा interaction है लोगों के साथ. But still, these skills are needed at all three levels. अब ये technical skills top managers को चाहिए. Machine कैसे ठीक होती है, कैसे repair होती है, इनको ज्यादा नहीं चाहिए. हल्का फुल्का बस पता हो तो काफी है. बट कॉन्सेप्चुअल स्किल्स, पहले जरा कॉन्सेप्चुअल स्किल्स को हम समझ लेते हैं. अगर आप मुझे इस क्वेश्चन का जल्दी से जरा आंसर करते जाओ. 2 + 5 = 7. ठीक. मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 2. जी इसका जल्दी से कोई आंसर करें. अब जरा मुझे बताएं, ये ब्रैकेट लगा दिए मैंने. जी सॉरी, मैं चैट को जरा कर लूं. 14.5 जो भी आंसर है, आई एम नॉट गेटिंग इनटू इट. बट देखो हुआ क्या. इन ऑर्डर टू आंसर दिस सिंपल क्वेश्चन, ऑल्दो इट्स नॉट सिंपल, हमें ये पता होना जरूरी था कि व्हाट इज दिस टू. वी नीड टू हैव अ कॉन्सेप्ट, वेरी वेरी क्लियर कॉन्सेप्ट कि टू, ऐसी जो चीज लिखी होती है उसको टू कहते हैं. देन वी नीडेड टू हैव दिस कॉन्सेप्ट. Then we needed to have this concept. Then we needed to have this concept and bracket concept and division concept and Damask rule and sab kuch. Sirf is exercise karane ka maksad aapko ye tha ki aap ye socho ki in order to answer or decide about this simple problem, you need to have multiple concepts.
यू नीड टू बी नोइंग दीज कॉन्सेप्ट्स पहली बात, एंड यू शुड बी एबल टू इंटीग्रेट ऑल दीज कॉन्सेप्ट्स इन ऑर्डर टू कम अप विद वन डिसीजन. नाउ कॉन्सेप्चुअल स्किल्स क्या है? देखो, ये लोगों ने 5 साल 8 साल 10 साल फोरकास्ट करने होते हैं बिजनेस के लिए. इनके पास बहुत सारी कॉन्सेप्चुअल स्किल्स, कॉन्सेप्ट्स डिफरेंट इनको पता होने चाहिए, एंड देन उन कॉन्सेप्ट्स पे इनको मैक्सिमम नो हाउ होनी चाहिए, एंड देन सारे कॉन्सेप्ट्स को इंटीग्रेट करके देन दे आर गोइंग टू से कि दिस इज व्हाट वी विल बी डूइंग आफ्टर 5 years. सो दीज आर कॉन्सेप्चुअल स्किल्स. सो मैनेजर्स भी ये कर रहे होते हैं कि बहुत सारे चीजों को इंटीग्रेट करके जो है वो फाइनल एक डिसीजन ले रहे होते हैं. ठीक है, सो दीज आर द कॉन्सेप्चुअल स्किल्स. और ये फिर कॉन्सेप्चुअल स्किल्स जो हैं, ये आपके जो लोअर लेवल है इनको नहीं चाहिए होती ज्यादा, बिकॉज इन्होंने तो ऑर्डर्स को फॉलो करना होता है, बट टॉप लेवल मैनेजर्स के लिए दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. जी, इसमें कोई क्वेश्चन है तो प्लीज बताएं. डिफरेंट स्किल्स एट डिफरेंट लेवल. ओके, अच्छा जी, देन देयर इज अनदर अप्रोच विच इज नोन एज द सिस्टम्स अप्रोच. सिस्टम अप्रोच एक्चुअली ये कहती है कि यू कैन टेक एन ऑर्गेनाइजेशन एज अ सिस्टम. सिस्टम क्या होता है? इट इज एन इंटीग्रेटेड एंड इंटरडिपेंडेंट पार्ट्स विच आर वर्किंग टूगेदर फॉर one main purpose. For example, if you consider the human body as a system या computer as a system, so computer में बहुत सारी चीजें आपस में मिलके, for example hard disk is there, for example processor is there, keyboard is there, screen is there, then there are some softwares there, all of them are integratedly working to give you one thing or to make a one unified whole. Now, system mein, then there are multiple systems involved. For example, in human body, there is a blood circulation system. But human body itself is a system. Digestion system. Human body itself is a system. And then it has other systems. Koi ek system fail hota hai, to bigger system is dead. So organization ko bhi actually aise hi treat kiya jata hai. Systems approach ke mutabik. Ke iska diagram hum next chapter mein jaake dekhenge. That there is an input. इनपुट से इनपुट को प्रोसेस किया जाता है, और जब प्रोसेस होता है तो वो आउटपुट की फॉर्म में कोई चीज बनती है. फॉर एग्जाम्पल, यहां आप रॉ मटेरियल डालते हैं, रॉ मटेरियल पे डिफरेंट प्रोसेस होते हैं, एंड एट द एंड यू मेक अ प्रोडक्ट. फॉर एग्जाम्पल, यहां कॉटन आपने रखी, कॉटन पे मल्टीपल प्रोसेसेस लगाए, एंड देन यू कम अप विद अ शर्ट और सम क्लोथिंग और समथिंग. सो ये जो है इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट, दिस इज वर्किंग एज वन सिस्टम. इसको इस तरीके से सिस्टम अप्रोच में लगाया जाता है. इससे कुछ अपने फायदे नुकसान हैं कि फिर आप कहते हो, फॉर एग्जाम्पल, दिस इज सेइंग गार्बेज इन गार्बेज आउट,
मटेरियल ठीक नहीं है तब भी ऑर्गेनाइजेशन को इशू होगा, इनपुट ठीक नहीं है, अगर प्रोसेसिंग उस पर ठीक नहीं हो रही तब इशू होगा, एंड इसी तरह फिर आउटपुट जो है वो इन चीजों पर डिपेंडेंट होगी। देन सिस्टम के पास हमारे पास एनवायरमेंट होती है, एनवायरमेंट से सिस्टम इफेक्ट होता रहता है। ऐसा सिस्टम जो एनवायरमेंट से इफेक्ट होता है उसको हम ओपन सिस्टम कह देते हैं। तकरीबन ऑल सिस्टम इन रियल लाइफ आर ओपन सिस्टम्स बिकॉज ऑल ऑफ देम आर इफेक्टेड बाय द एक्सटर्नल एनवायरमेंट। एंड ये कुछ एक्सपेरिमेंटली क्रिएटेड होते हैं क्लोज सिस्टम्स, ये ऐसे सिस्टम्स हैं जिनको एक्सटर्नल एनवायरमेंट के इफेक्ट से बचा के रखा होता है। एक्सटर्नल एनवायरमेंट कैन नॉट मेक चेंजेस इन द सिस्टम। सो इनपुट प्रोसेसिंग एंड आउटपुट, इस चीज पे आपका जो सिस्टम्स अप्रोच है वो काम कर रही होती है। अभी जो मेन प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जो मैनेजर्स की जॉब चेंज हो रही है वो किन वजहों से हो रही है? फर्स्ट ऑफ ऑल इंक्रीजिंग इंपॉर्टेंस ऑफ द कस्टमर्स। पहले कस्टमर्स को कोई पूछता भी नहीं था, अब कस्टमर्स से पूछ के चीजें बनाई जाती हैं। वी विल टॉक अबाउट दिस इन मार्केटिंग। सो कस्टमर्स की जो इंपॉर्टेंस है वो बहुत इंक्रीज होती जा रही है। देन बिजनेस को बहुत ज्यादा हिट कर रही है इनोवेशन। एक बिजनेस इनोवेट जब करता है तो दूसरा बिजनेस डेड हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ नोकिया, जो सैमसंग एंड आईफोन ने जब अपने आप को इनोवेट किया तो नोकिया ने नहीं किया, सो दे आर ऑलमोस्ट डेड। सो इनोवेशन इज थिंग, इनोवेशन आई होप सबको पता है कि क्या इनोवेशन इज, कमिंग अप विद डिफरेंट न्यू आइडियाज टू सॉल्व द सेम प्रॉब्लम और अ न्यू प्रॉब्लम। फॉर एग्जाम्पल पहले हमारे पास ऑडियो वीडियो कैसेट्स होती थी, फिर इनोवेशन आई सीडीज पे आ गए, सीडीज से इनोवेशन आई यूएसबीज में डेटा आने लग गया, यूएसबीज से आपका क्लाउड पे चला गया। सो नाउ यू डोंट नीड दोस थिंग्स एंड एवरीथिंग इज, और इससे ज्यादा और इनोवेशन आती जा रही। इनोवेशन इज डूइंग थिंग्स डिफरेंटली एंड विद न्यू वेज। ये हम कर चुके हैं, ये इसका कोई ऐसा छू नहीं है। सो दिस इज ऑल अबाउट आवर फर्स्ट चैप्टर। इसमें प्लीज किसी का कोई क्वेश्चन है तो मुझे बताएं। सर आई हैव अ क्वेश्चन। जी मुझे वो ओपन सिस्टम एंड क्लोज सिस्टम वाली बात ऐसा समझ नहीं चली। मुझे ये बात तो समझ आ गई कि सिस्टम के अंदर मुख्तलिफ सिस्टम्स होते हैं जो काम करते हैं, लेकिन ये ओपन सिस्टम एंड क्लोज सिस्टम का क्या वो है? ओके, ओपन सिस्टम एंड क्लोज सिस्टम, देखो जो हमारी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ ह्यूमन बीइंग्स। व्हेन टेम्परेचर चेंजेस डू वी चेंज आवरसेल्व्स? यस सर। यस, ये जो फॉर एग्जांपल नाउ वेरी सून वील बी वेयरिंग स्वेटर्स एंड एवरीथिंग, वील बी वेयरिंग वार्म क्लोथ्स, we'll have different behaviors, our dietary habits are going to change. This is happening because of what? External environment. External environment. That means jo human system hai, iske upar external environment ka asar hota hai. So anything that is affected by external environment is everything that surrounds us. Jee, sir. So aisi cheezein jo hain, aise systems jo hain, they are known as open systems. Businesses hain. Businesses ko ek dharna ho jaye, to businesses ko effect aa jata hai. Ji sir, aata hai. Yes, external environment ki wajah se. To jo bhi cheeze external environment ki wajah se system jo bhi change hote hain, they are known as open system. Aur kuch system jo experimentally create kiye jate hain, experiments ki wajah se, unko external environment pe rakha jata hai ki inko koi asar na ho. तो
जिस तरह आप टनल फार्मिंग वगैरह नहीं करते जिसमें टेम्परेचर कंट्रोल कर लिया, तो दैट इज वन मेथड ऑफ मेकिंग अ क्लोज सिस्टम जिसको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से इफेक्ट ना हो। लेबोरेटरीज होती हैं, जी लेबोरेटरीज में भी सिस्टम्स खुद क्रिएट किए जाते हैं क्लोज सिस्टम्स, ताकि उससे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से उनको इफेक्ट ना हो। मैंने इसलिए बताया ना, मोर देन 99% सिस्टम्स आर ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम आइडियली एग्जिस्ट नहीं करता। जी ठीक है, तो बेसिकली इंटरनल एनवायरनमेंट्स आर आर्टिफिशियली क्रिएटेड एनवायरनमेंट्स जिनको हम क्लोज सिस्टम्स कहते हैं। जी, जो आर्टिफिशियली क्रिएटेड सिस्टम्स होते हैं जिन पे एनवायरनमेंट का इफेक्ट जीरो करना चाह रहे होते हो आप, दोज आर नोन एज क्लोज सिस्टम्स। अदरवाइज ऑल सिस्टम्स आर ओपन सिस्टम्स, बिकॉज ऑल सिस्टम्स आर अफेक्टेड बाय द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। चलो ठीक है सर, थैंक यू। ये स्लाइड्स विजिबल हैं आपको? ओके, सो ये थोड़ा सा हम इसमें एवोल्यूशन के बारे में बात करेंगे कि मैनेजमेंट जो है वो इवॉल्व कैसे हुई, कैसे उसकी थ्योरीज और वो सारी चीजें जो हैं वो आई। इसमें आपका जो क्वेश्चन आता है यूजली दैट इज रिलेटेड टू वन ऑफ द थ्योरीज, किसी एक थ्योरी का पूछ लेते हैं कि इसका बताएं हमें कि ये थ्योरी क्या चीज है। सो स्टार्टिंग फ्रॉम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, मैंने आपको बता दिया, वो उस पर दोबारा भी बात कर लेते हैं। एक्चुअली मैनेजमेंट तो जब से दुनिया बनी है मैनेजमेंट होती आ रही है और बहुत पुरानी है, लेकिन इसको जो डॉक्यूमेंट किया है वो लास्ट 100-150 years में किया है लोगों ने। क्यों हम कहते हैं कि बड़ी देर से मैनेजमेंट चलती आ रही है? जो इजिप्ट के पिरामिड्स हैं, इफ यू रीड वन ऑफ देयर इन्फ्लुएंशियल स्टोरीज, तो वो कहते हैं कि ये उन लोगों से बनवाए हैं जो उस टाइम के स्लेव्स थे, एंड स्लेव्स जो हैं उनको प्रिजन से लाया जाता था, सुबह उनसे काम करवाया जाता था, शाम को वापस ले जाया जाता था। नाउ मे बी थाउजेंड्स ऑफ प्रिजनर्स मेड दीज पिरामिड्स, एंड व्हेन यू टॉक अबाउट देयर ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशंस, दे आर ऑलमोस्ट परफेक्ट, दे आर परफेक्टली मेड। नाउ ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, इट वॉज ऑल्सो मेड सम सेंचुरीज अगो, also made by people. Now, बताने का एक्चुअली मकसद क्या है? ये फ्लोटिंग शिप असेंबली लाइन थी जो बहुत बड़ी बड़ी ships बनाती थी। इन बातों का examples का एक्चुअली मकसद ये है कहने का कि even when there were no management books available in the world, still people used to manage people, people used to handle people, और तभी ये चीजें possible थी, otherwise ये possible ना होती। एंड देन वी हैव अ थोड़ा सा जो एविडेंस आता है दैट इज रिलेटेड टू दिस बुक द वेल्थ ऑफ नेशन, एडम स्मिथ, 1776 की इसने ये लिखी हुई थी। सो ये भी बड़ा एक क्लियर साइन है कि हमारे पास मैनेजमेंट जो है वो एटलीस्ट 18th सेंचुरी में तो अवेलेबल थी। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का एक्चुअली क्या हुआ, जब मैन पावर को मशीन्स ने रिप्लेस करना शुरू कर दिया, ऐसा काम जो पहले इंसानी हाथों से होता था वो जब मशीन ने करना शुरू कर दिया तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन उसको यूजुअली कह देते हैं। तो इंडस्ट्रीज बनना शुरू हो गई, एक ये बात, और एक हमने जो शुरू में बात की थी कि सारे लोग एक जगह पे इकट्ठे होके काम करने लगे इंस्टेड ऑफ वर्किंग इन देयर ओन होम्स। सो मेनली व्हेन मशीन सब्स्टिट्यूटेड द ह्यूमन लेबर, तो वो आपके पास इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, और ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वेव्स चलती आ रही हैं, जनरेशंस आफ्टर जनरेशन इसकी वेव्स चलती आ रही हैं।
इट इज स्टिल गोइंग ऑन. और अभी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो आपको हार्डकोर लेबर से आपकी जो ब्रेन की लेबर है वो भी कम करके मशीन्स को ही एक्चुअली सपोर्ट की जा रही है. दिस वाज इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन बट दिस इज हाउ मैनेजमेंट एक्चुअली स्टार्टेड. इसमें बहुत सारी चीजें फिर लिखी गई, पढ़ी गई, एक्सपेरिमेंट्स हुए, उसके बारे में हम थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं कि एक्चुअली क्या हुआ. सबसे पहले साइंटिफिक मैनेजमेंट आई. साइंटिफिक मैनेजमेंट का जो मेन बंदा था वो फ्रेडरिक टेलर था. एंड फ्रेडरिक टेलर ने एक्चुअली ये कहा कि लोगों को मैनेज करने के लिए, लोगों को हैंडल करने के लिए आपको बहुत सारी साइंटिफिक चीजों का सहारा लेना पड़ेगा, साइंस को इन्वॉल्व करना पड़ेगा. साइंस क्या है? फिजिक्स, मैथमेटिक्स एंड अदर साइंस. साइंस क्या है? साइंस इज एक्चुअली द लॉजिक बिहाइंड एवरीथिंग. तो इसीलिए फ्रेडरिक विंस्टन टेलर को फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट कहा जाता है, बिकॉज इसने शुरू में ये चीजें स्टार्ट की थी. ही गेव द प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट इन 1911. इसने एक्चुअली क्या कहा, इसकी आर्ग्यूमेंट क्या थी कि लोगों को अच्छे तरीके से मैनेज करने के लिए आप ये काम करें. कौन से काम करें? पुटिंग द राइट पर्सन ऑन द राइट जॉब विद द करेक्ट टूल्स एंड इक्विपमेंट्स. ये इसने बात की, जो एचआर भी हमारा कहता है आजकल कहता है, बट इसने 1911 में कहा कि जो बंदा जिस काम के लिए एक्चुअली एक्सपर्ट है उससे वो काम करवाया जाए और उसको साथ टूल्स एंड टेक्निक्स एंड इक्विपमेंट्स दिए जाए. देन He came up with a standardized method of doing a job. कि एक method होगा, हर बंदा अपनी मर्जी से काम नहीं कर रहा होगा, एक method होगा, उसी method के through लोग काम कर रहे होंगे. There will be one standardized way of doing a certain job. Then, because उस time पे barter system और बाकी चीजें चल रही थी, he said no, there should be economic incentive. बिकॉज इकोनॉमिक इंसेंटिव जो है वो लोगों को ज्यादा मोटिवेट करेंगे और ज्यादा बेहतर तरीके से आप लोगों से काम ले सकते हैं. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दिस ही गेव दीज फोर प्रिंसिपल्स. इफ यू कैन जस्ट गिव देम वन रीडिंग, आप लोग एक दफा पढ़ लें एंड देन लेट मी नो आपको अगर कुछ इसमें से चीज समझ नहीं आती. दीज आर दोज थ्री फोर थिंग्स दैट वी जस्ट डिस्कस्ड. जी सुपीन सर, टेलर के जो फोर प्रिंसिपल्स नहीं तो स्टैंडर्डाइजेशन और स्पेशलाइजेशन ना हुई? जी, ये स्टैंडर्डाइजेशन एंड स्पेशलाइजेशन के बारे में ही ज्यादा बात की है. आगे भी जितने लोग बात कर रहे होंगे वो काफी हद तक इन चीजों में से ही बातें कर रहे होंगे. ऑल्दो आजकल हम जो स्पेशलाइजेशन है उसके किसी हद तक कुछ चीजों में अगेंस्ट भी हो चुके हैं, वो हम फिर जाके उसमें एचआर पे बात करेंगे. बट यस, इसने कहा था हर चीज के लिए एक साइंस डेवलप करें, इंडिविजुअल कैसे काम कर रहा है एंड जो पुराने मेथड्स हैं उनके लिए नए मेथड्स को रिप्लेस करते हैं, जो कि आजकल भी हो रहा है. बहुत सारे ऐसे मेथड्स हैं विच आर यूजलेस, उनको करना लाजमी नहीं है, तो उसको क्लियर. फिर इसने कहा कि हर बंदे को ट्रेन करें, कोई मसला नहीं है, टीच देम. इससे पहले ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का बहुत ज्यादा रोल नहीं होता था. देन दे टॉक्ड अबाउट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट था, हार्टली कोऑपरेट विद द वर्कर्स. इससे पहले क्या होता था, वर्कर को सिर्फ एक नेगेटिव उसमें देखा जाता था. इसने कहा नहीं, मैनेजर का काम है, लोगों का, टॉप मैनेजमेंट का काम है कि लोगों के साथ हार्टली
कोऑपरेट करें, बिकॉज आप उनके साथ कोऑपरेट करेंगे तो वो काम ठीक करेंगे, तो एक दूसरे को हेल्प करें इंस्टेड ऑफ जस्ट स्कोल्डिंग और पनिशिंग द अदर पर्सन, हेल्प द अदर पर्सन. एंड देन इसने कहा कि डिवाइड वर्क रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑलमोस्ट इक्वली बिटवीन मैनेजमेंट एंड वर्कर्स. पहले क्या होता था, जो मैनेजमेंट होती थी या जो टॉप मैनेजमेंट होती थी वो बिल्कुल फ्री बैठे होते थे, काम सारा वर्कर्स कर रहे होते थे. अब आप आजकल देखो, जितना बंदा ज्यादा बड़ी पोस्ट पे है उतना ज्यादा वो टेंशन में है, उतना ज्यादा वो काम करता है. सो इस बेस पे नाउ द मैनेजमेंट एंड द वर्कर्स आर वर्किंग इक्वली, इनफैक्ट मैनेजमेंट इज वर्किंग मोर देन अ नॉर्मल वर्कर. सो ये इसने फोर प्रिंसिपल जो है ये एक्चुअली साइंटिफिक मैनेजमेंट का हिस्सा बने. इस पे बहुत सारी स्टडीज हुई जिसमें सेकंड जो नाम है वो फ्रैंक एंड लिलियन गिलबर्ट का है. दे वर हस्बैंड एंड वाइफ एंड ये ज्यादातर कंस्ट्रक्शन वर्कर में काम करते थे. तो उन्होंने कंस्ट्रक्शन वर्कर का बहुत सारी जो स्टडीज की उनको कहते हैं टाइम एंड मोशन स्टडीज टू इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी, हायर द बेस्ट क्वालिफाइड एम्प्लॉयज. इन्होंने एक्चुअली ज्यादा पोर्शन इनका जो था ना वो ये टाइम एंड मोशन स्टडीज पे था, जिसकी एग्जाम्पल मैं आपको अभी इससे समझाता हूं एक और चीज से. ये अगर आप देखें, ये सबवे ने टाइम एंड मोशन स्टडीज की बेस पे इस चीज को एक्चुअली अपना बेहतर किया. कैसे बेहतर किया? अगर किसी को माइनीज पहले ये लेयर लगा के देते थे नॉर्मल लेयर, तो ये ऐसे लेयरिंग करते थे, 1 2 3, ये सैंडविच जब बनाते थे तो इस तरीके से ये लेयरिंग करते थे माइनीज की या किसी कैचअप की या किसी चीज की. नाउ मोशन 1 2 3, सपोज इट वाज टेकिंग 3 seconds, सो दे हैव कम अप विद दिस आइडिया, बॉटल में व्हाई डोंट वी हैव 3 nozzles इंस्टेड ऑफ 1 nozzle. सो नाउ विद ओनली 1 effort यू विल बी पुटिंग द सेम अमाउंट ऑफ माइनीज as you are putting with 3 efforts here or 3 motions. So you are saving 2 motions. So इस तरह construction में इन्होंने बहुत सारा काम किया, but इसकी ये recent example हमें मिलती है जो Subway and बाकी कुछ organizations ने इसको scientific management में लगा के किया, time and motion studies. So when these things starting coming to the management principles, इसको scientific management लोगों ने कहना शुरू कर दिया. जी इसमें किसी का कोई क्वेश्चन तो नहीं है? टाइम एंड मोशन स्टडी समझ आ गई? बिकॉज इसका कई दफा एक शॉर्ट क्वेश्चन यूजली आ जाता होता है. ओके, देन देयर वाज जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरीज, हाउ टू एडमिनिस्टर द ऑर्गेनाइजेशन, how to manage the full organization. जिसमें क्या हुआ कि Henry Fayol ने 14 principles दिए that we are going to just talk about, and this is very important theory by Max Weber, theory of bureaucracy. इस पर हम बाद में बात करते हैं. Henry Fayol ने कहा कि अगर आपने organization को अच्छे तरीके से manage करना है तो दीज आर द 14 प्रिंसिपल्स. व्हाट आर दीज 14 प्रिंसिपल्स? अगेन मैंने आपको कहा था ना साइंटिफिक मैनेजमेंट से बहुत सारे लोगों ने इन्फ्लुएंस होके बातें की, इसने भी काफी सारी बातें उनसे इन्फ्लुएंस होके की, फिर इनसे इन्फ्लुएंस होके मिलजुल के ब्यूरोक्रेसी की बातें आई. डिविजन ऑफ वर्क, उस टाइम पे इसने ये आर्ग्यूमेंट किया कि जो काम है उसको डिवाइड करना जरूरी है. Specialization increases output by making employees more efficient. For example, एक चेयर है तो इससे पहले ये होता था कि एक बंदा बैठ के पूरी चेयर बनाता था, starting from cutting of wood to shaping of wood to integrating to painting to cushioning, एक बंदा ये सारे काम करता था. तो होता ये था कि एक तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाता था,
और दूसरा ये प्रॉब्लम होता था कि वो किसी भी चीज में बहुत ज्यादा एक्सपर्ट नहीं होता था. सो इसने कहा डिविजन ऑफ लेबर करते हैं, हर बंदा एक काम करे ताकि वो बार बार करता रहे और उसमें एक्सपर्ट हो जाए और उसकी एफिशिएंसी बहुत इंक्रीज हो जाए, जिससे हमें असेंबली लाइन का कॉन्सेप्ट भी मिलता है जो मैंने आपको पहले समझाया. नाउ वन पर्सन इज एक्सपर्ट इन हैंडलिंग द डोर्स ऑफ अ कार, दूसरा बंदा व्हील्स में एक्सपर्ट है, तीसरा इंजन में एक्सपर्ट है. सो दिस इज हाउ डिविजन ऑफ वर्क वॉज सजेस्टेड हियर. मैं इसको कंप्लीट कर लूं, देन आई विल आस्क क्वेश्चन, आस्क यू टू आस्क क्वेश्चंस. अथॉरिटी, इसने कहा जो मैनेजर्स हैं, जो लोगों को देख रहे हैं, उनके पास अथॉरिटी भी होनी चाहिए कि वो ऑर्डर्स दे सकें एंड उनके पास कोई हायरिंग फायरिंग वाला राइट भी हो, ताकि लोग उनसे डरें तो सही. अगर उनके पास अथॉरिटी नहीं है तो फिर फायदा क्या है, लोग तो पीपल आर नॉट गोइंग टू लिसन टू देम. फिर इसने कहा डिसिप्लिन होना चाहिए, टाइम एंड अदरवाइज रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं उसमें टाइम शुड बी देयर, रूल्स शुड बी देयर, रेगुलेशंस शुड बी देयर, डिसिप्लिन होना चाहिए, हर चीज एक ऑर्डर में होगी. देन ही टॉक्ड अबाउट यूनिटी ऑफ कमांड, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट था जो अभी तक भी कई ऑर्गेनाइजेशंस का इशू है. यूनिटी ऑफ कमांड, एक्चुअली यूनिटी ऑफ कमांड का मतलब है कि एक बंदे का एक ही बॉस हो, उसको पता हो कि किसने मुझे ऑर्डर देने हैं और किसको मैंने रिपोर्ट करना है, बस. बिकॉज अगर एक बंदे को दो लोग ऑर्डर दे रहे होंगे या दो लोग मैनेज कर रहे होंगे तो ये मैनेजमेंट के रूल्स के खिलाफ हो जाएगा. रीजन, ये कुछ और कह रहा होगा, ये कुछ और कह रहा होगा. उसने कहा कि जो लोग हैं, हर बंदे का सिर्फ एक बॉस होगा तो वो यूनिटी ऑफ कमांड होगी, उसको पता हो कि मुझे कमांड किस तरफ से आ रही है. दैट इज नोन एज यूनिटी ऑफ कमांड. देन यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, द ऑर्गेनाइजेशन शुड हैव अ सिंगल प्लान ऑफ एक्शन टू गाइड मैनेजर्स एंड वर्कर्स. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, मसलन मैंने आपको बताया था कि हमने ए से बी की तरफ जाना है, तो सबको यही पता हो कि ए से बी की तरफ जाना है. यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, ये नहीं है कि कोई बंदा इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है. दिस इज अगेंस्ट द यूनिटी ऑफ कमांड. इसके लिए मैं आप छोटा सा एक और डायग्राम बना के समझाता हूं. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज आर ऑर्गेनाइजेशनल गोल, दिस इज आर एरो ऑर्गेनाइजेशनल गोल का. अगर इंडिविजुअल्स जो हैं वो इसमें कुछ ऐसे जा रहे हों तो क्या हम गोल अचीव कर रहे हैं या कर सकते हैं? हम गोल नहीं अचीव कर सकते. सो एवरीबडी शुड बी गोइंग इन वन डायरेक्शन, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. एवरीबडी शुड नो विच डायरेक्शन डू दे हैव टू गो. इसमें इसने कहा कि हर बंदे को जो पता हो वो एक ही चीज पता हो कि कौन से डायरेक्शन की तरफ जाना है. सबॉर्डिनेशन ऑफ इंडिविजुअल इंटरेस्ट टू जनरल इंटरेस्ट, किसी एक बंदे के इंटरेस्ट के लिए ऑर्गेनाइजेशन का इंटरेस्ट जो है वो नहीं होना चाहिए. अगेन इफ यू रिकॉल दिस बिगर एरो एंड स्मॉल एरोस, दैट वन person's interest and the whole organization's interest should match. It should match. Then he talked about wo jo economic incentive ki usne baat ki thi, isne remuneration ki baat ki, inko wage di jaye, fair wage di jaye, jitna kaam karte hain utne paise diye jaye, jitni wo services aapko provide kar rahe hain. Then this was something new. सेंट्रलाइजेशन, ये भी आजकल कॉन्सेप्ट चैलेंज हो रहा है, बट स्टिल सेंट्रलाइजेशन. सेंट्रलाइजेशन का ये मतलब होता है कि जितने भी फैसले होंगे, एक्चुअली ये टॉप मैनेजमेंट है, ये मिडिल मैनेजमेंट है, ये बाकी इंप्लॉइज हैं और इस तरह लोग हैं ना, ये पूरी ऑर्गेन. इसने कहा जितने भी फैसले होंगे वो एक सेंटर में होंगे. This refers to the degree to which subordinates are involved in decision making. If subordinates are
involved in decision making, it is known as decentralization. If subordinations are not involved in decision making, it is known as centralization. Because किसी एक सेंटर में सिर्फ फैसले हो रहे हैं. उसने कहा कि ये कॉन्सेप्ट भी देखना चाहिए कि फैसले जो ज्यादा मेजर फैसले हैं वो सिर्फ टॉप लेवल पे ही होने चाहिए. आजकल इसको मैंने बताया कि चैलेंज हो रहा है इस चीज के लिए. देन स्केलर चेन, द लाइन ऑफ अथॉरिटी फ्रॉम टॉप मैनेजमेंट टू द लोएस्ट रैंक इज अ क्लियर स्केलर चेन. आपको पता है ना, लोग बात कर रहे होते हैं कि मैं 18th स्केल का बंदा हूं, आई एम वर्किंग एट 19th स्केल. वो जो स्केल है, उसने कहा कोई स्केल होना चाहिए जिसकी बेस पे आज भी स्केल्स बने हुए हैं कि आप 22 ग्रेड के ऑफिसर हैं, 21 के हैं, तो यू हैव अ वेरी क्लियर अंडरस्टैंडिंग कि 17 ग्रेड का ऑफिसर जो है उसका जो इमीडिएट बॉस होगा वो 18th ग्रेड का होगा, 19th ग्रेड का होगा. तो 19th इज अ बिगर ग्रेड देन 17th. उसने कहा स्केलर चेन होनी चाहिए. देन ऑर्डर, वही जो डिसिप्लिन की बात की थी, पीपल एंड मटेरियल शुड बी इन द राइट प्लेस एट द राइट टाइम. इसने कहा मैन्युफैक्चरिंग के लिए बड़ा जरूरी है कि लोग और जो मटेरियल है ये टाइमली और अच्छी जगह पे अवेलेबल होना चाहिए. फिर एक नया कॉन्सेप्ट, इसने नया तो नहीं था बट इसके मैनेजमेंट के लिए नया था, इक्विटी. मुझे बताया इक्वालिटी और इक्विटी में कोई फर्क बता सकता है मुझे जल्दी से? जी ओके, मैं बता देता हूं. इक्वालिटी इज कि अगर आपके पास 90 रुपीज हैं, 90 रुपीज एंड यू हैव 3 पीपल, तो इक्वालिटी सेज कि आप सबको 30-30-30 डिस्ट्रीब्यूट कर दें. तीनों वर्कर्स को 30-30 रुपीज दे दें. इफ यू डू दिस यू आर डूइंग द इक्वालिटी. बट इक्विटी ये कहती है कि फॉर एग्जांपल ये वर्कर कोई काम नहीं कर रहा तो आप इसको 0 रुपीज दें. जो बंदा जो डिजर्व करता है अगर आप वो ट्रीटमेंट करते हैं तो वो इक्विटी है. ये बंदा बहुत ज्यादा काम करता है इसको 60 रुपीज दें, और ये बंदा मीडियोकर काम करता है इसको आप 30 रुपए दे दें. इफ यू डू दिस थिंग इट इज नोन एज इक्विटी. जो बंदा जस्टिस करे एक्चुअली, या जो बंदा जो डिजर्व करता है वो काम करे. देन इसने कहा स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर. इसने कहा लोगों को ये भी बताएं कि आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, यू कैन स्टे हियर, यू विल बी प्रमोटेड, आपका एक्सपीरियंस ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए. तो लोगों को रिटेन करें, लोगों को अपने पास रखें. सो ये चीजें भी इसने जो है स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर पे भी बात की. देन इनिशिएटिव. इनिशिएटिव का मतलब है एम्प्लॉइज हु आर अलाउड टू ओरिजिनेट एंड कैरी आउट प्लान्स विद will exert high level of effort. इसने कहा लोगों को, जो lower level आपके लोग हैं या otherwise पूरी organization के लोग हैं, उनको कहें वो initiative लें, वो खुद कुछ चीजें decide करें. तो आजकल ये चीजें हो रही हैं कि लोग लोगों को कहते हैं कि आप initiatives लें. Then last thing is aspirate decops. इसका simple मतलब ये है कि आप डिफरेंट एरियाज में टीम बिल्डिंग करें. जो आजकल लोग प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं वो टीम्स की सूरत में कर रहे होते हैं. उसने कहा कि टीम बिल्डिंग जरूरी है. सो दीज वर द सजेशंस दैट वर गिवन बाय वन पर्सन. और इसने एक्चुअली जो हेनरी फ्योल था, इसने ये 14 प्रिंसिपल्स दिए, इनके ये मतलब थे. एनी क्वेश्चन before we move on to our bureaucracy part? Okay. Now,
अभी नेक्स्ट जो हमारा है ब्यूरोक्रेसी, मुझे जरा इसका मीनिंग किसी को पता है तो बता दें, व्हाट डू वी मीन बाय ब्यूरोक्रेसी और अ ब्यूरोक्रेट विच यू प्लान टू बिकम। अच्छा, इसकी डेफिनेशन जी सर, जो एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होता है जिस तरह लाइक ऑर्गेनाइजेशन ही हो, बट अगर वो गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हो जिसके अंदर स्टेट के ऑफिशियल्स हो जो के रिप्रेजेंट कर रहे हो उस ऑर्गेनाइजेशन को, ओके दैट वुड ठीक है। आप काफी हद तक आपने ठीक बताया, बट देखो ब्यूरोक्रेट्स पता कौन होते हैं? Bureaucrats are the non-elected members of the government. They are part of the government, but they do not come through elections. They come through the selection process. आजकल जो ब्यूरोक्रेट्स की डेफिनेशन हम लेते हैं, जो CSP और ये सारे ऑफिसर्स होते हैं और जिनको ब्यूरोक्रेट्स कह रहे होते हैं। Now, actually bureaucracy क्या थी? Bureaucracy, जिस तरह आपने कहा, पूरी कंट्री को चलाने के लिए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए एक थ्योरी थी जो मैक्स वेबर ने जरा ज्यादा फॉर्मली प्रेजेंट की थी। इससे पहले भी चल रही थी बट इसने जरा ज्यादा फॉर्मली, इसका बहुत ज्यादा नाम है, जिसने कहा कि अगर आपने कोई कंट्री चलानी है तो ये काम करने पड़ेंगे। तो आइडिया एक्चुअली केम इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, बट About 50 to 100 years ago, the same idea was being put to test in business organizations. And इसने कहा कि अगर आपको organization को अच्छे तरीके से चलाना है तो आपको bureaucracy implement करनी पड़ेगी, which means these things. किस तरीके से आप एक organization को चलाएंगे, अगर आप इन तरीकों से चला रहे हैं तो फिर वो ब्यूरोक्रेसी कहलाएगी। नाउ स्टार्टिंग फ्रॉम डिवीजन ऑफ लेबर, ये हमने बड़ा क्लियरली अभी देखा कि इसका क्या मतलब है। इसने कहा डिवीजन ऑफ लेबर होनी चाहिए, जॉब शुड बी ब्रोकन इनटू सिंपल रूटीन एंड वेल डिफाइंड टास्क, ठीक है, हमने कहा सही है। अथॉरिटी हायरार्की, इसने कहा होनी चाहिए, हायरार्की में कोई ना कोई अथॉरिटी होनी चाहिए, ये भी बात हम कर चुके हैं। फिर इसने कहा करियर ओरिएंटेशन होनी चाहिए, जो फियोल ने इसको टेन्योर बेस कहा था कि लोगों को करियर्स डेवलप करने चाहिए कि अब उनकी प्रमोशन हो रही है, अब फर्दर प्रमोशन हो रही है, इतने साल उन्होंने काम कर लिया है, इतने साल ये है वो है, सो करियर ओरिएंटेशन होनी चाहिए। फिर इसने कहा कि हर चीज के लिए फॉर्मल रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए। So, अगर तो फॉर्मल रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं तो उसके मुताबिक काम होना चाहिए, एंड दीज रूल्स एंड रेगुलेशन शुड बी रिटन, लिखे हुए होने चाहिए, हर किसी को पता हो किस तरीके से ऑपरेट करनी है चीजें, क्या करना है क्या नहीं कर सकते। एंड देन इसने कहा कि जो लोगों के सिलेक्शन का प्रोसेस है दैट शुड बी अ फॉर्मल प्रोसेस, फॉर्मल सिलेक्शन प्रोसेस। ये नहीं है कि आज मालिक का दिल किया तो उसने किसी को रख लिया और आज मालिक का दिल किया तो किसी को निकाल दिया। फॉर्मल सिलेक्शन प्रोसेस हो बेस्ड ऑन समथिंग। अब आपका जो सारा CSS एग्जामिनेशन सिस्टम है दैट इज बेस्ड ऑन दिस थिंग। क्या है, आपने सर्टन लेवल ऑफ एजुकेशन की हो, आपने सर्टन सब्जेक्ट्स पास करने हैं, उसमें सर्टन नंबर लेने हैं, फिर आपका इंटरव्यू होगा, फिर ये होगा, फिर वो प्रोसेस होगा, फिर सीट्स होंगी। सो देयर इज अ फुल फॉर्मल प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन ऑफ द एम्प्लॉइज। इसने कहा ये होना चाहिए, तो ऑर्गेनाइजेशंस में भी ऐसे होने लग गया, गवर्नमेंट्स में तो होता ही था, ऑर्गेनाइजेशंस में भी ऐसे होने लग गया। देन द लास्ट थिंग वॉज इम्पर्सनैलिटी। इम्पर्सनैलिटी का मतलब एक्चुअली ये था कि K...
किसी भी काम को पर्सन बेस ना किया जाए. यूनिफॉर्म एप्लीकेशन ऑफ रूल्स एंड कंट्रोल्स नॉट अकॉर्डिंग टू पर्सनैलिटीज. मसलन अगर ऑर्गेनाइजेशन में किसी से कोई प्रॉब्लम हो गई है और उसको आपने पनिश करना है फॉर एग्जाम्पल, तो वो चाहे सीईओ का बेटा है या एक आम वर्कर है, आप उसको पनिश उसी तरह करें. फिर अगर आपने किसी को रिवॉर्ड करना है तो वो भी आप पर्सनैलिटी की बेस पे नहीं करेंगे बल्कि वर्क की बेस पे और उन चीजों पे करेंगे. दूसरा, आपका सिस्टम चलना चाहिए, पर्सनैलिटी की वजह से कोई चेंज नहीं आना चाहिए. मसलन आपके ऑफिस में एक सिस्टम है, उस सिस्टम के तहत काम हो रहा है, एक प्रीवियस बंदा छोड़ के चला जाता है, इट शुड नॉट मेक एनी डिफरेंस. द पर्सनैलिटीज शुड नॉट मेक एनी डिफरेंस. जैसे ही नया बंदा आएगा उसको पता होगा मैंने ये काम इस तरीके से करना है एंड उसको काम करना शुरू कर देना चाहिए. सो ये आपके पास कुछ उसने सजेशंस दी ब्यूरोक्रेसी की कि अगर आप ये सारी चीजें लगाएंगे तो यू विल बी एबल टू रन एन ऑर्गेनाइजेशन वेरी वेल. इसमें एक दो चीजें और मैंने आपको बतानी है कॉन्सेप्ट, बट यहां तक किसी का क्वेश्चन है तो आप प्लीज पूछ लें. ओके, इसमें एक और बहुत फेमस जो चीज यूज होती है, जो वर्ड यूज होता है, शायद कहीं आपको पूछ लिया जाए या आपके काम आ जाए, कि इसके फ्लॉज में से वो बड़ा मेजर फ्लॉ आजकल कहलाता है, उसको कहते हैं रेड टेपिज्म. रेड टेप या रेड टेपिज्म, द फिनोमेना इज नोन एज रेड टेपिज्म बट इट इज अ रेड टेप. इसको रेड टेप इसलिए कहा जाता है. रेड टेप का मतलब क्या है? रेड टेप का मतलब यह है कि आपका जो डिसीजन मेकिंग है वो बड़ा स्लो प्रोसेस होता है, जिसकी वजह से लोगों को बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है अपने काम करने में. नाउ व्हाई डू वी रिलेटेड टू रेड टेप? एक्चुअली अगर आपने कभी फाइल्स देखी हो, गवर्नमेंट की फाइल्स, तो उनको रेड टेप से बंद किया होता है. रेड टेप से उनको बंद करके रखा होता है या किसी एक टेप से बंद करके रखा होता है. ये फाइल बंद होती है, ये एक लेवल पे साइन होते हैं, नेक्स्ट लेवल पे बिकॉज हायरार्की अथॉरिटी है नेक्स्ट लेवल पे जाती है, वहां साइन होती है, फिर यहां साइन होती है और यहां से फिर इसी तरह वापस भी आती है. सो अ फाइल और अ डिसीजन हैज टू गो थ्रू मल्टीपल हायरार्किकल लेवल्स इन ऑर्डर टू बी डिसाइडेड. तो उसमें इशू पता क्या हो जाता है? बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग इशू होता है, डिलेज आ जाते हैं, जिसकी वजह से इसको कहा जाता है कि ये रेड टेप क्रिएट करती है ब्यूरोक्रेसी. तो रेड टेपिज्म जो है वो ये प्रॉब्लम हो रहा होता है. जी, और कोई किसी का क्वेश्चन इस बारे में? ओके, देन देयर वर सर सम मोर टेक्निक्स जिसको क्वांटिटेटिव टेक्निक्स कहा गया. एक्चुअली क्वांटिटी का मतलब होता है नंबर्स. तो कुछ लोगों ने ये कहा कि मैनेजमेंट को देखने के लिए आपको क्वांटिटीज को भी लेके आना पड़ेगा, नंबर्स ऐड करने पड़ेंगे. तो बहुत सारे लोगों ने इसमें स्टैटिस्टिक्स, मैथमेटिक्स एंड ये सारी चीजें जब ऐड करना शुरू की, ऑप्टिमाइजेशन मॉडल, इंफॉर्मेशन मॉडल, कंप्यूटर सिमुलेशंस, ये सारी चीजें एक्चुअली क्वांटिटेटिव अप्रोच को बताती हैं कि ये ऑपरेशंस और सप्लाई चेन में जाके थोड़ा सा हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ मैनेजमेंट वाज, अभी तक तो हमने कहा कि साइंटिफिक मैनेजमेंट होने चाहिए, रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, ये सब कुछ. देन देयर वाज दिस न्यू कॉन्सेप्ट व्हिच इज नोन एज ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर. ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर का मतलब है द स्टडी ऑफ पीपल एट वर्क. इनका कहना यह था कि व्हेन पीपल आर एट वर्क दे बिहेव डिफरेंटली
when as compared to when they are not at work. So कैसे लोग motivate होते हैं, कैसे motivate नहीं होते? And then people started thinking that people are the most important asset. मतलब ये भी जरूरी है, लोगों का ख्याल रखना भी जरूरी है. तो ये सारी चीजें जो हैं, ये actually OB में आ गई, जिसमें क्या हुआ कि ये एक famous studies हुई, Hawthorne studies. प्लीज इसको जरा ज़हन में रखना है कि दफा इंटरव्यू में उसमें पूछा जाता है कि व्हाट आर हॉथॉर्न स्टडीज. तो यूजुअली हम मिसकंसीव कर जाते हैं कि हॉथॉर्न वाज अ पर्सन जिसने ये स्टडीज की थी, तो इसलिए इसको हॉथॉर्न स्टडीज कहा जाता है, जबकि ऐसी बात नहीं है. हॉथॉर्न वाज अ प्लेस जहां ये एक्चुअली स्टडीज हुई है. सो सीरीज ऑफ प्रोडक्टिविटी एक्सपेरिमेंट्स कंडक्टेड एट वेस्टर्न इलेक्ट्रिक From 1927 to 1932, 5 years के लिए ये experiments होते रहे. Actually देखना लोग ये चाह रहे थे कि कौन सी चीजें productivity को increase या decrease करती हैं. मसलन इन्होंने ये कोशिश की कि इन्होंने कुछ conditions adverse कर दी. Adverse का मतलब है, for example कहीं light थी तो light कम कर दी, जहां ज्यादा light थी वहां कम कर दी. जब इन्होंने ये देखा कि ऐसा भी हुआ है कि कई जगहों पे प्रोडक्टिविटी अनएक्सपेक्टेडली इंक्रीज्ड अंडर इम्पोज्ड एडवर्स वर्किंग कंडीशंस, जहां लाइट इन्होंने कम की वहां प्रोडक्टिविटी डिक्रीज होने की बजाय इंक्रीज होगी. एंड दे शॉक, जो पहले लोग कहते आ रहे थे इंसेंटिव प्लान्स होने चाहिए, कितना काम करेंगे इतना पैसा मिलेगा, ये होगा वो होगा, they were less than expected. इनका इफेक्ट जो था वो ज्यादा नहीं था. फिर उन्होंने कंक्लूड क्या किया, एक्चुअली इसकी अगर आपके पास टाइम होगा मुझे कहेंगे मैं आपको बुक भी भेज दूंगा, थोड़ी सी स्टोरी पढ़ लेनी है ये हॉथॉर्न स्टडीज की. हुआ क्या, सोशल नॉर्म्स, ग्रुप स्टैंडर्ड्स एंड एटीट्यूड्स मोर स्ट्रॉन्गली इंफ्लुएंस इंडिविजुअल आउटपुट एंड वर्क बिहेवियर देन डू मॉनेटरी इंसेंटिव्स. इन्होंने कहा कि पैसे से ज्यादा एटीट्यूड्स, नॉर्म्स, सोशल बिहेवियर्स काम करते हैं. मसलन इन्होंने कुछ लोगों को कहा कि आप अपनी मर्जी से ग्रुप्स बना लें, तो इन्होंने देखा कि वो लोग जिन्होंने मर्जी से ग्रुप्स बनाए हैं दे बिकेम मोर प्रोडक्टिव देन अदर पीपल. So, इनकी स्टडीज में इनको ये पता चला कि जो ह्यूमन बिहेवियर है इसका भी बहुत ज्यादा पार्ट है प्रोडक्टिविटी में. सो फ्रॉम हियर पीपल स्टार्टेड मोटिवेटिंग देयर एम्प्लॉईज एंड इस तरह की चीजें जो है वो शुरू होगी. जी इसमें कोई किसी का कुछ बात, कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज बताएं. सो दिस गेव राइज टू new area of management which was known as organizational behavior. लोगों का behavior when they are at organization. ये हम पढ़ चुके हैं systems approach. सिर्फ इस चीज को जरा इस diagram को एक दफा गौर से देख लो. And if you do not understand anything, please let me know. इनपुट्स क्या क्या चीजें, रॉ मटेरियल, ह्यूमन रिसोर्सेज, कैपिटल, टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन, इन पे प्रोसेस होता है एंड देन प्रोसेस के बाद आपकी आउटपुट निकल आती है. एनवायरमेंट इसको इफेक्ट कर रहा है और कई दफा जब आउटपुट ठीक नहीं होती सो यू कैन कम बैक टू योर इनपुट, इसको कुछ चीजें ठीक करनी पड़ती हैं. And then again, do the process and then you are going to find, maybe you are going to find a different output.
ओके, इस चैप्टर की हम लास्ट चीज ये करेंगे, द कॉन्टिंजेंसी अप्रोच। कॉन्टिंजेंसी अप्रोच का मतलब ये है, हमने बहुत सारी बातें की अभी, प्लानिंग होनी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, ऐसे हो तो ठीक होता है, वैसे हो तो ठीक होता है। कॉन्टिजेंसी अप्रोच एक्चुअली ये आर्ग्यूमेंट करती है कि ये सारी चीजें ठीक हैं, बट देर इज अ कॉन्टिजेंसी। कॉन्टिजेंसी जब भी आपके जहन में आए तो प्लीज इससे एक वर्ड रेफर करना, सिचुएशन। सिचुएशन कॉन्टिजेंसी मीन्स, जिस तरह कॉन्टिजेंसी प्लानिंग भी कुछ लोग कह रहे होते हैं, दैट इज ऑल्सो सिचुएशनल प्लानिंग। ये सिचुएशनल अप्रोच है। नाउ इसका मेन आइडिया क्या है, आप लोगों में से कोई मुझे बताए कि एक स्टाइल होता है मैनेजमेंट का जिसको कहते हैं अब्यूसिव सुपरविजन। अब्यूसिव सुपरविजन जो कि लोग गाली ग्लोच करके लोगों को मैनेज कर रहे होते हैं, इज इट अ गुड स्टाइल और अ बैड स्टाइल? वैसे जनरली तो इट वुड बी कॉल्ड अ बैड स्टाइल, लेकिन इट वर्क्स ऑन सम पीपल। ओके गुड, यही बात है एक्चुअली। अगर हम ईंटों वाले भट्ठे पे या ब्रिक क्लिंस जिसको कहते हैं उनकी बात करें, तो उसके लिए दिस इज अ वेरी वेरी गुड स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट। बट एट द सेम टाइम व्हेन वी चेंज अ सिचुएशन, व्हेन वी चेंज अ कंपनी, व्हेन वी चेंज अ कॉन्टेक्स्ट, इट माइट नॉट बी अ गुड स्टाइल, इट माइट बी अ वेरी वेरी बैड स्टाइल। तो एक्चुअली कॉन्टिजेंसी अप्रोच ने ये कहा, देयर इज नो वन यूनिवर्सली एप्लीकेबल सेट ऑफ मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस और प्रिंसिपल्स बाय विच टू मैनेज ऑल टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस। ऑर्गेनाइजेशंस आर इंडिविजुअली डिफरेंट, दे फेस डिफरेंट सिचुएशंस कॉन्टिजेंसी एंड रिक्वायर डिफरेंट वेज ऑफ मैनेजिंग। उसने कहा कि ये ऐसा नहीं है कि ये कोई एक मॉडल पकड़ेंगे, आप उसको अप्लाई कर देंगे तो सारा कुछ ठीक हो जाएगा। सो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस दे हैव डिफरेंट अप्रोच एंड दे हैव डिफरेंट वेरिएबल्स। तो बेहतर ये है कि कॉन्टिजेंसी के हिसाब से आप मैनेजमेंट स्टाइल लगाएं। ये चीजें जो हैं इनको जरा एक दफा हेडिंग्स इनकी देख लें, दीज आर कॉन्टिजेंसी वेरिएबल्स, दीज थिंग्स डिफर in different organizations. Sir, I have a question. जी प्लीज। सर आपने जिस तरह हमें द हॉथोर्न स्टडीज का बताया है, मैंने पूछना है कि अक्सर हॉथोर्न स्टडीज को पूछा जाता है इन रिलेशन विद द स्टैनफोर्ड प्रिजन एक्सपेरिमेंट, तो मैंने जरा ये पूछना था कि आर दे द सेम थिंग या स्टैनफोर्ड ने हॉथोर्न स्टडीज का इफेक्ट को उसके अंदर चेक किया था, क्योंकि जिम्बार्डो ने तो रोल्स को एनालाइज किया था अपने एक्सपेरिमेंट। एक्चुअली वहां काफी सारी जो स्टडीज हैं वो हुई हुई हैं। स्टैनफोर्ड के कौन से आप एक्सपेरिमेंट्स की बात कर रहे हो, प्रिजन एक्सपेरिमेंट? हाँ जी, जो जिम्बार्डो ने कहा था कि लोगों को अगर रोल्स असाइन कर दिए जाए ना, वो अनकॉन्शियसली उन रोल्स में ढलना शुरू हो जाते हैं चाहे वो कितने नॉर्मल भी क्यों ना हो। तो he did this by grouping people into prisons and prisoners. उसने कहा था कि रोल्स का काफी इंपैक्ट पड़ता है बंदे की साइकी पे। जी वो एक्चुअली कंपेयर करवा रहे होते हैं, दे आर टू डिफरेंट स्टडीज। अच्छा जी, जो हॉथोर्न स्टडीज हैं दे टुक प्लेस जहां वायर्स बन रही थी, रिलेज बन रही थी इलेक्ट्रॉनिक्स की, और असेंबली लाइन पे जो लोग काम कर रहे थे, ये उनकी स्टडीज थी। जो स्टैनफोर्ड ने की थी वो प्रिजनर्स को की थी कि ये देखो कहने को ये बहुत बुरे लोग हैं, बट इनको जब सही रोल दिया जाता है तो ये लोग ठीक हो जाते हैं। सही। जिस तरह कई दफा आपको यूनिवर्सिटी में आपको आइडिया शायद हो, कई दफा क्लास का सबसे जो नॉटी और बुरा बच्चा होता है उसको सीआर बना दो, ठीक हो जाता है। हाँ जी सर। बिकॉज उसको रोल आपने दे दिया जिसमें सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई। तो हाँ जी, इनको कंपेयर करने को एक्चुअली कह रहे होते हैं। चलें ठीक है सर, थैंक यू। ओके सो
ये करंट ट्रेंड्स हैं, इसको एक दफा देख लें. ग्लोबलाइजेशन का मतलब यह है कि बॉर्डर्स खत्म हो रहे हैं, नाउ वर्ल्ड इज बिकमिंग वन प्लेस. एथिक्स का मतलब यह है कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है लोगों के लिए, बिकॉज मेरे लिए एथिक्स फर्क है, आपके लिए फर्क है, किसी और के लिए फर्क है. दैट इज वाई कैसे इसको मैनेज करना है. वर्कफोर्स डाइवर्सिटी अगेन रिलेटेड टू डिफरेंट पीपल, डिफरेंट बैकग्राउंड, डिफरेंट एजुकेशन, डिफरेंट रिलीजन, डिफरेंट एथनिसिटी, इसको मैनेज करना इशू है. देन देयर इज दिस बज़वर्ड एंटरप्रेन्योरशिप, रिस्क टेकिंग, नए बिजनेसेस स्टार्ट करना, एक ऑर्गेनाइजेशन में ही नई प्रोडक्ट्स और नई चीजें स्टार्ट करना. ई बिजनेसेस आ चुके हैं, ऑब्वियसली हमें पता है, सारी ऑनलाइन चीजें जो होती जा रही हैं. अभी हम जो बैठे हुए हैं, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट एंड समथिंग. नॉलेज मैनेजमेंट हो रही है कि किस तरीके से नॉलेज को यूज किया जाए, लोगों के नॉलेज को मैनेज किया जाए. देन देयर इज दिस कॉन्सेप्ट ऑफ लर्निंग ऑर्गेनाइजेशंस. इसका मतलब है ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जो टाइम के साथ साथ नई नई चीजें लर्न करती रहती हैं और अप्लाई करती रहती हैं उनको, और एक्सपेरिमेंट से सीखती रहती हैं और फायदा उठाती रहती हैं. एंड देन क्वालिटी मैनेजमेंट, इस पे हमारा कहीं हुआ तो हम बात करेंगे. टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, इसका मतलब है कि अब चीजों में सेम चीज नहीं बन रही, कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट आती जा रही है. एवरी ईयर, एवरी मंथ, एवरी टाइम यू सी अ थिंग, इट इज कम्प्लीटली डिफरेंट एंड मच इम्प्रूव्ड. सो ये कुछ जो इश्यूज हैं, ये भी मैनेजमेंट के करंट इश्यूज हैं जो समहाउ रिलेट तो करते हैं पुरानी चीजों से, बट इनको जो मैनेज करना है वो आजकल चैलेंज बना हुआ है. जी, यहां तक कोई क्वेश्चन? मैं बस अभी वो स्लाइड चेंज कर लूं. हमें ऑब्वियसली थोड़ा सा जरा स्पीड से जाना पड़ता है, बिकॉज टाइम को भी हमने जो है वो उस कंस्ट्रेंट को भी ध्यान में रखना है. कैन यू सी द स्लाइड्स? ठीक है. सो नेक्स्ट हमारी जो चीज है, दैट इज अबाउट द कल्चर एंड एनवायरमेंट. इसमें से भी क्वेश्चन यूजली आ जाता होता है. कल्चर और एनवायरमेंट को पढ़ने से पहले वी आर गोइंग टू लुक एट दीज टू पॉइंट ऑफ व्यूज ऑफ पीपल. पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब ये है कि हाउ डू पीपल थिंक अबाउट द एनवायरमेंट. देयर इज वन व्यू विच इज नोन एज ओमनीपोटेंट व्यू ऑफ मैनेजमेंट. नाउ ये लोग क्या समझते हैं? ये लोग समझते हैं कि मैनेजर्स आर डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस और फेलियर. ऐसे लोग जो इस व्यू में बिलीव करते हैं, अगर ऑर्गेनाइजेशन अच्छा काम कर रही है तो ये कहेंगे इसके मैनेजर्स बहुत अच्छे हैं. अगर मैनेजर्स बुरा काम कर रहे, सॉरी, ऑर्गेनाइजेशन फेलियर की तरफ जा रही है, तो कहेंगे सिर्फ और सिर्फ मैनेजर्स की वजह से ही फेलियर आ रहा है. So they associate organizational success and failure as manager's success and failure, which is true for about 20-30-40%, but it might not be true in all senses. There is another point of view which is known as symbolic view of management. Now these people, they take into account the environmental part. They say that much of the organization's success or failure is due to external forces outside manager's control. ये कहते हैं अगर failure हुआ organization में तो काफी ज्यादा ये भी चक्कर है कि वो environment की वजह से हुआ है, not because of the manager but because of the environment. So दोनों extremes पे रहते हैं, बट इट इज द मैनेजर एज वेल एज द एनवायरमेंट, दोनों चीजों का असर जो है वो होता है. इसमें किसी का कोई इनपुट हो, कोई बात हो ऐसी, व्हाट डू यू थिंक, विच वन इज ट्रू, और बोथ आर नॉट ट्रू?
ओके सो जो मैनेजर की डिस्क्रिप्शन है और व्हाट अ मैनेजर कैन डू इज बेस्ड ऑन टू थिंग्स ऑर्गेनाइजेशनल एनवायरनमेंट कि ऑर्गेनाइजेशन की एनवायरनमेंट क्या है एंड ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर दीज टू थिंग्स शेप द मैनेजरियल डिस्क्रिप्शन ये क्या होता है इन चीजों में क्या क्या होता है वो हम पढ़ लेते हैं बट ये मैनेजर के जॉब को इफेक्ट कर सकती हैं दोनों चीजें द कल्चर एंड द एनवायरनमेंट ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर क्या है अगर आप इसकी अच्छी डेफिनेशन देखना चाहते हो तो दिस इज इट्स बेस्ट डेफिनेशन द वे वी डू थिंग्स अराउंड हियर द मोमेंट यू लुक एट an organization or certain type of people, you quickly understand their culture. For example, if you talk about different provinces and provincial culture, aapko easily samajh aa jata hai ye banda kis province se hoga. The way he talks, the way he do things, the way he dress up, ye sari cheeze aapko uske culture ke baare mein bata deti hai. But ये ऐसी चीजें हैं जिसके शेयर्ड मीनिंग होते हैं कॉमन बिलीफ्स होते हैं जो सारे ऑर्गेनाइजेशन मेंबर को पता होते हैं इन अ लार्ज डिग्री दैट हाउ दे एक्ट टुवर्ड्स ईच अदर किस तरीके से काम कर सकते हैं बहुत अच्छा एक एक इसमें ये है इट इज नॉट रिटन ये जरा थोड़ा सा कल्चर में एक इंपॉर्टेंट चीज है कल्चर इज नॉट रिटन लाइक द पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स एंड The rules and regulations. It is not written. Culture is unwritten, but this is easily detectable when you look at an organization or uski different cheezon ko aap dekhte ho. You can describe the culture. It is descriptive. It is at the same time shared within the organization. It is something that people perceive. So, किस किस तरीके से आपको पता चला है वैल्यूज से सिंबल्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन रिचुअल्स जो रिपीटेडली चीजें कर रहे होते हैं मिथ्स एंड द प्रैक्टिसेस दैट दे आर परफॉर्मिंग एंड हाउ दे आर परफॉर्मिंग दोस थिंग्स उससे आपको कल्चर का एक्चुअली आइडिया हो जाता है बट दीज आर द थिंग्स थ्रू विच यू लर्न कल्चर स्टोरीज होती हैं यस हर ऑर्गेनाइजेशन की अपनी कोई ना कोई स्टोरी होती है अच्छी बुरी जो भी है Especially people who went to different universities and colleges, तो वहाँ के culture में कुछ stories होती हैं. You go and you listen to those stories, right or wrong, but still you listen to those stories and then you get to know कि इसका culture किस तरह का होगा. Then you have the rituals, repetitive sequence of activities. For example, किसी एक organization में आप देखते हो, तो वो अपने employees की birthdays celebrate करते हैं. तो आपको पता चल जाता है कि यहाँ का कल्चर ऐसा है कि यहाँ हर एम्प्लॉय की बर्थडे सेलिब्रेट होती है एंड द मोमेंट योर बर्थडे कम्स यू हैव दिस आइडिया कि मेरी बर्थडे भी सेलिब्रेट होगी या जो भी चीजें हैं वो आपको काफी हद तक क्लियर आइडिया दे देती हैं मटेरियल सिंबल्स व्हाट काइंड ऑफ थिंग्स आर देयर फिजिकल एसेट्स डिस्टिंग्विशिंग वन ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम द अदर ऑर्गेनाइजेशन फॉर एग्जाम्पल आप देखते हो कहीं क्रॉस का साइन लगा हुआ है कहीं जानमाज पड़ा हुआ है कहीं कुछ है सो वो भी आपको मटेरियल सिंबल्स जो है वो भी बता देते हैं कि यहाँ का कल्चर किस तरह का है एक्रोनाम्स एंड जार्गन्स फॉर एग्जाम्पल जो इंजीनियरिंग से लोग होते हैं अगर उनको ये कहा जाए कि ये बहुत अच्छा जानवर है तो शायद वो बुरा मना जाएंगे कि ये क्या बात कर रहा है बट उसको कहते हैं ये चीता इंजीनियर है तो एवरीबडी अंडरस्टैंड ये चीते का मतलब है बहुत अच्छा इंजीनियर है सो इस तरह की जो जार्गन्स टर्म्स फ्रेजेस वर्ड्स मीनिंग स्पेसिफिक टू दैट ऑर्गेनाइजेशन वो भी लैंग्वेज भी इससे होता है फॉर एग्जांपल आप लोग जब सेमेस्टर सिस्टम में या अदरवाइज पढ़ रहे होते हो तो टीचर्स के नाम रखे होते हैं दैट आर ओनली नोन टू दैट वेरी क्लास तो क्लास का कल्चर का हिस्सा बन जाता है देन द सेम वे यू हैव नेम्स ऑफ टीचर्स
which are known throughout the university or a college. वो भी कल्चर का हिस्सा है. इस तरह एम्प्लॉइज ने एक दूसरे के नाम और चीजें रखी होती हैं, तो वो लैंग्वेज जो यूज करते हैं एक दूसरे के लिए, दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द कल्चर. यू कैन स्टॉप मी इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज. मैं इसलिए उस पर टाइम नहीं जाया कर रहा कि इफ यू डू नॉट हैव एनी क्वेश्चन सो आई विल कीप ऑन मूविंग. नाउ एक्सटर्नल एनवायरमेंट एंड इंटरनल एनवायरमेंट, इसको याद रखने का बेस्ट तरीका, स्पेशली एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को, उसको हम कहते हैं पेस्टल एनालिसिस, पी ई एस टी एल ई, पी ई एस टी एल ई. अगर आपको ये चीजें ई चले रहने दें अभी, वो ज्यादा इकोलॉजिकल वाला हो जाता है, बट पेस्टल अगर आप याद रख लो तो दिस विल कवर योर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. पी पॉलिटिकल, ई इकोनॉमिकल, एस सोशल, टी टेक्नोलॉजिकल, एल लीगल. सो पेस्टल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल, टेक्नोलॉजिकल एंड लीगल थिंग्स. इफ यू एनालाइज ऑल दीज थिंग्स व्हाइल डूइंग योर बिजनेस और व्हाइल स्टार्टिंग अ न्यू बिजनेस, you are actually doing the external environment. अगर आप इधर देख लो तो इधर भी यही है एक दो एडिशन के साथ, political, economic, social, technological, इसको past analysis भी कुछ लोग कहते हैं, और legal इसमें नहीं है, आप legal add कर सकते हो, demographics and global. So pastel is a famous thing known for the external environment. Now, external environment के साथ साथ आपका अपना ऑर्गेनाइजेशन जो है उसको और भी कुछ ज्यादा क्लोज इन्वायरमेंट भी होती है उसकी. मसलन सप्लायर्स, कौन से लोग उसको चीजें सप्लाई कर रहे हैं, इनकी वजह से भी उसकी सिस्टम में चेंज आता है. कस्टमर्स, यस कस्टमर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द इन्वायरमेंट. जैसे ही कस्टमर्स में चेंज आता है उसी तरह ऑर्गेनाइजेशन को भी चेंज फेस करना पड़ता है. कंपेटिटर्स, जो उसके साथ के लोग हैं वही चीजें बेच रहे हैं एक ऑर्गेनाइजेशन, एक ही मार्केट में. फॉर एग्जांपल टेलिनॉर का कंपेटिटर है जैज, जैज का कंपेटिटर है जोंग. सो दीज आर कंपेटिटर्स बिकॉज दे आर सर्विंग द सेम थिंग इन द सेम मार्केट, उनको आप कंपेटिटर्स कह देते हैं. एंड देन पब्लिक प्रेशर ग्रुप्स, हर जगह के अपने पब्लिक प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, रिलीजियस ग्रुप्स, एथनिक ग्रुप्स एंड अदर ग्रुप्स, जिनकी वजह से प्रेशर जनरेट हो सकता है विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. दीज थिंग्स आर एक्चुअली नोन एज द एक्सटर्नल एनवायरमेंट ऑफ अ कंपनी और द ऑर्गेनाइजेशन. देन इसको थोड़ा सा स्टेक होल्डर्स, एनी वन हु हैज अ स्टेक इन द ऑर्गेनाइजेशन इज अ स्टेक होल्डर. एनी कॉन्स्टिट्यूएंसी इन द ऑर्गेनाइजेशन एनवायरमेंट दैट आर इफेक्टेड बाय द ऑर्गेनाइजेशन डिसीजन एंड एक्शंस आर नोन एज stakeholders. Shareholder and stakeholder में अगर मैं आपसे फर्क पूछूं तो कौन सा बच्चा है जिसको नहीं पता, प्लीज जरा ये जल्दी से मुझे बताएं. सबको क्लियर है? ओके, सो आपको जब भी कोई डिसीजन कर रहे होते हैं यू नीड टू कीप इन माइंड द स्टेक होल्डर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, बिकॉज इनको कोई जो भी नुकसान फायदा हो रहा होता है इनको आप इनसे रिलेशनशिप जो है वो बेहतर मेंटेन करना चाह रहे होते हैं.
कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन स्टेक होल्डर हो सकते हैं? इंप्लॉइज डायरेक्ट स्टेक होल्डर है, कोई भी डिसीजन होता है. देन कस्टमर्स, सोशल एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट्स, कंपटीटर्स, ट्रेड एंड इंडस्ट्रियल एसोसिएशंस, गवर्नमेंट्स, मीडिया, सप्लायर्स, जो कम्युनिटी आसपास होती है, जो आपके साथ जॉब से चीजें ले रही होती है या जिस कम्युनिटी में आप ऑपरेट कर रहे होते हैं, शेयर होल्डर्स. शेयर होल्डर एक्चुअली मालिक को कहते हैं, जिसका भी शेयर होता है उस बिजनेस में उसको शेयर होल्डर कह देते हैं. देन यू हैव द यूनियंस, इस पे मैं आपको एंड में समझाऊंगा या आपको बताऊंगा कि क्या करना है. सो यूनियंस आर देयर एंड अगेन एम्प्लॉइज. सो दीज आर द पीपल हु आर द स्टेक होल्डर्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. यहां तक इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज आस्क मी और वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक. I think for today we will have this chapter as the last chapter. अगर हम सारा इसको खत्म कर सके या ना कर सके वो देख लेते हैं. This chapter is about decision making. इसमें mainly इसका जो process है that is very important and then a few more things. इसका जरा title देखें, ये लिखा हुआ essence of manager's job. एसेंस क्या होता है? जो उसका निचोड़ होता है, जो उसका बिल्कुल जो खास चीज होती है. एक्चुअली हर टाइम पे मैनेजर जो है वो डिसीजन मेकिंग ही कर रहा है हर वक्त. दैट इज व्हाई इट इज नोन एज द एसेंस ऑफ मैनेजर्स जॉब. कैन एनी वन ऑफ यू टेल मी व्हाट इज द definition of a problem? How do we define a problem? Sir, problem कोई ऐसी चीज होती है जिसका solution हमारे लिए ढूंढना जरूरी होता है. Okay. Any other understanding? ओके, मैं आपको एक डेफिनेशन बताता हूं जो आगे जाके हम पढ़ेंगे भी. द गैप और डिस्क्रिपेंसी बिटवीन आर करंट स्टेट एंड द डिजायर्ड स्टेट इज नोन एज अ प्रॉब्लम. द गैप बिटवीन करंट एंड द डिजायर्ड स्टेट. फॉर एग्जांपल, इफ आई हैव 100 रुपीज विद मी, दिस इज माय करंट सिचुएशन. And I want 1,000 rupees. This is my desired situation. The problem is 900 rupees. 900 rupees is my problem. Well, now, how do we define it? The gap between the current and the desired state is known as the problem. Now, इसको जरा ज़हन में रखना, then we will talk about it later. What is a decision? Making a choice from two or more alternatives. अगर आपके पास एक या दो या ज्यादा options हैं, उसमें से कौन सी option एक या दो या तीन जो भी choose करनी है, preferably one, वो आपका decision है. When you choose one thing from many things, which one do you choose? Jo aapki problem resolve kar de, usko aap keh rahe hote ho that you have made a decision. The choice that you are making is the decision that you are making. So, decision making process kya hai?
एक्चुअली इसको हम अगर थोड़ा सा इस स्लाइड से देख लें, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस जो है, ये सारा प्रोसेस हम हर डिसीजन के लिए कर रहे होते हैं, बट वी डू इट सो क्विकली दैट वी डोंट रिकॉग्नाइज दैट वी आर डूइंग ऑल दीज थिंग्स. इसमें अब क्या बताया हुआ, सबसे पहले उसने बताया है आइडेंटिफिकेशन ऑफ अ प्रॉब्लम. इसके बारे में ये कहा जाता है कि इफ यू हैव आइडेंटिफाइड अ प्रॉब्लम वेरी वेल, इट इज हाफ ऑफ द सॉल्यूशन. वेल आइडेंटिफाइड प्रॉब्लम इज हाफ ऑफ अ सॉल्यूशन. सो आइडेंटिफिकेशन ऑफ अ प्रॉब्लम, इस केस में हमारे पास प्रॉब्लम क्या है कि बिजनेस को नए सेल्स रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए नए लैपटॉप्स चाहिए या नए कंप्यूटर्स चाहिए, ठीक है. द सेकंड स्टेप इज कि हम अपने फॉर्मली और इनफॉर्मली वी एक्चुअली डिसाइड द आइडेंटिफिकेशन क्राइटेरिया कि किन बेसिस पे हमने अपना डिसीजन करना है. तो हमने कहा हमें मेमोरी एंड स्टोरेज चाहिए, डिस्प्ले क्वालिटी चाहिए, बैटरी लाइफ चाहिए, वारंटी चाहिए एंड कैरिंग वेट चाहिए, ठीक है. ऑल दीज थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट बिफोर वी डिसाइड व्हाट काइंड ऑफ लैपटॉप डू वी वांट टू बाय, बट नॉट ऑल ऑफ देम आर इम्पॉर्टेंट इक्वली. सो हम क्या करते हैं, हम हर क्राइटेरिया को वेट असाइन कर देते हैं. कहते हैं हम 1 to 10 मेमोरी एंड स्टोरेज वी कैन नॉट कॉम्प्रोमाइज, हमें 10 ही चाहिए. बैटरी लाइफ 8 चाहिए, कैरिंग वेट 6 चाहिए, वारंटी 4 चाहिए, डिस्प्ले क्वालिटी 3 चाहिए. देन कीपिंग दीज क्राइटेरियाज एंड एलोकेशन ऑफ वेट वी डेवलप ऑल्टरनेटिव्स कि कौन कौन सी ऑप्शंस हमारे पास हैं जिनमें ये चीजें अवेलेबल हैं. दीज थिंग्स आर अवेलेबल. Based on this, we analyze. अभी हम देखते हैं इसको कैसे analysis किया हुआ. हम analysis करते हैं कि इनमें से कौन सी चीजें हमारे criteria पे पूरी उतरती हैं. And then the most appropriate one is selected out of these options. That means we have made the decision. Then we implement that decision. Laptops ले लिए. अगर तो ये decision ठीक रहा, इसकी evaluation हुई तो अच्छी बात है. नहीं so we'll go back to identification of the problem. Now, ये मेरे साथ आपने रहना है और इसको देखना है कि कैसे हो रहा है. Identification of a problem, problem की definition मैंने आपको बता दी. Problem obviously तभी problem होती है when it is known, when it becomes aware, somebody becomes aware of it, and there is a pressure to solve the problem. The manager must have the authority to solve the problem. अगर उसके पास authority नहीं है तो वो समझे कि उसके लिए problem नहीं है. खैर, ये decision criteria के लिए यहां जरा देखें, ये criteria को हमने weight किया था कि इतने इतने इस पे हमें लोग चाहिए, sorry इतने इतने characteristics पे हमें चीजें चाहिए. Fine. Developing alternatives and अब ये जरा स्लाइड देखना, अगर आपको ना समझ आई तो प्लीज मुझे बताना. ये वो नंबर हैं जो इन चॉइसेस में अवेलेबल है. ये वो क्राइटेरिया है जो हमने अपने दिमाग में सेट किया है. ये हमने alternates मार्केट से ढूंढे हैं ये वाले, और इन ऑल्टरनेट्स में ये सारी चीजें मेमोरी, बैटरी लाइफ, कैरिंग वेट, ये सारी इन इन कैटेगरीज से हैं. हमने क्या किया, जो हमने क्राइटेरिया जहन में बनाया हुआ था उसको जो अवेलेबल है इन ऑप्शंस में उससे मल्टीप्लाई कर दिया. अगर आप यहां देखें तो उन सारी चीजों को जब मल्टीप्लाई किया, वी हैव an answer. जी मैं आपका वो मैसेज पढ़ रहा हूं, बट थोड़ा सा इसको बस खत्म कर लेते हैं, बिकॉज देन मुझे पता है कि 3 hours इज अ लॉन्ग टाइम. तो अदरवाइज फिर हम नेक्स्ट क्लास में थोड़ी सी ब्रेक दरमियान में कर लिया करेंगे.
अभी कोशिश करते हैं इसको खत्म करते हैं. सो एट द एंड व्हेन यू डिसाइड अपने पूरा एलोकेशन कर ली, आपको पता ये चला कि दिस वन इज अ बेटर चॉइस. एंड देन यू डिसाइडेड कि आप ये तोशीबा का ये वाला जो मॉडल है दिस सूट्स यू वेरी वेल. एंड आपने डिसीजन कर लिया, बाद में इसको अप्लाई किया, अगर चीजें ठीक होगी तो ठीक है, अदरवाइज फिर आप इसको दोबारा से प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन की तरफ चले. सो दिस इज द प्रोसेस दैट वी यूज इन आवर डिसीजन मेकिंग. अच्छा, अब इसमें ये एक दो कॉन्सेप्ट्स, रैशनैलिटी. देखो, जब भी कोई बंदा डिसीजन करता है, वी थिंक एंड वी अज्यूम, वी हैव दीज अजम्पशंस कि यस, जिस बंदे ने भी डिसीजन किया होगा उसने लॉजिकल रह के डिसीजन किया होगा, फुली ऑब्जेक्टिव हुआ होगा, विच मींस कि उसने डेटा को देखा होगा एंड वो लॉजिकल भी होगा. Have carefully defined a problem and identified viable and alternative. Have a clear and specific goal. And उसने जो भी decision किया होगा वो organization की value को maximize करने के लिए किया होगा, not his personal value. So ये हमने कहा ठीक है. Now rationality का मतलब है समझदारी, decision making करते वक्त समझदारी. ठीक है, fine. But there is this term is known as bounded rationality. आप समझदार तो हो सकते हो, पर समझदारी की भी कोई हद होगी. For example, if I have to buy a laptop, I cannot search and research about each and every laptop in the world. I'll just consider a few available options in Pakistan and Islamabad, and I will make a choice. The idea is जिससे हमारा काम हो जाए. डिसीजन मेकिंग इज जो हमें सेटिस्फाई कर दे, सेटिस्फाइज का एलिमेंट उसमें आ जाए. चूज द फर्स्ट ऑल्टरनेटिव एनकाउंटर्ड दैट सेटिस्फैक्टरीली सॉल्व आवर प्रॉब्लम. सो डिसीजन मेकिंग डज नॉट मीन कि आप इतनी ज्यादा समझदारी करें, इतने ज्यादा ऑल्टरनेटिव देखें कि इवेंचुअली आप फैसला ही ना कर सके. सो बाउंडेड रैशनैलिटी में रहना, आपने एक हद तक समझदारी करनी है, बिकॉज हो सकता है अदरवाइज समझदारी में आप एफिशिएंसी लूज कर जाए, तो वो नहीं करना. देन देयर इज दिस अनदर कॉन्सेप्ट व्हिच इज नोन एज एस्केलेशन ऑफ कमिटमेंट. कई दफा हमें पता चल जाता है कि हमारे प्रीवियस डिसीजंस वर नॉट राइट, बट स्टिल वी स्टिक टू दोज डिसीजंस. An increased commitment to a previous decision despite evidence that it may have been wrong. ऐसे लोकल एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, if you don't mind. For example, हमारे कल्चर में है कि हम छोटे बच्चों के ही मैरिजेस तय कर देते हैं या रिश्ते तय कर देते हैं. आपको बड़े होकर ये पता भी चल गया कि द बॉय इज नॉट डूइंग गुड, द बॉय इज नॉट अ गुड बॉय, बट स्टिल बहुत सारे लोग कहते हैं नहीं, हमारा दादा अबू या नाना अबू या कोई मदर या कोई कह गई हुई है, तो उसका फैसला था, अब हम क्या कर सकते हैं, तो यही फैसला होगा. दैट इज एक्चुअली एस्केलेशन ऑफ कमिटमेंट. क्या आप किसी एक डिसीजन के साथ इतने ज्यादा कमिटेड होते हैं डिस्पाइट द एविडेंस दैट इट माइट बी रॉन्ग एंड इट इज रॉन्ग. दैट कॉन्सेप्ट इज नोन एज एस्केलेशन ऑफ कमिटमेंट. लास्ट कॉन्सेप्ट, There are different types of problems. One problem is known as a structured problem. Structured problem ka matlab hai known problem. You are familiar with the problem. It happened again and again. It happened very frequently in the past. It involves goals that are very clear and are easily and completely defined. Information about the प्रॉब्लम इज अवेलेबल एंड कंप्लीट. ऐसी चीजें जो आपको डेली रूटीन में फैसले करने पड़ते हैं, मतलब ऐसी प्रॉब्लम्स जो रूटीन में आप फील कर रहे होते हो, वो आपकी स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं, नोन प्रॉब्लम. फॉर एग्जाम्पल,
आप किसी मार्केट में गए हो, यू नीड टू गो बैक टू योर हाउस, इट इज अ स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम. आप घर जाना चाहते हो, फॉर स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम देर इज अ प्रोग्राम्ड डिसीजन, नोन डिसीजन. ये प्रॉब्लम है, ये करना है, ओके फाइन, इट इज क्लियर. बट देर आर टाइम्स वेन देर आर अनस्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम्स, problems that are new, problems that are happening for the first time. For those, you need to go for a non-programmed decision. For example, for the world, the COVID was an unstructured problem. The malaria in today's world was a structured problem. Malaria hai, theek hai. You take these medicines and you'll be fine. COVID is and was a non-structured, unstructured problem. So now you need program, non-programmed decision making. So for structured problems, you have a programmed decision making. For unstructured problems, you have a non-programmed decision making. So this is about our decision making. Please, if there is any question, then you ask me. And any discussion, any thing, as much as we have studied, if there is any question, then please ask. सर मेरा क्वेश्चन था कि जिस तरह आपने अभी स्ट्रक्चर्ड एंड स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स का बताया है, तो कॉन्टिंजेंसी दोनों में अप्लाई होती है, कॉन्टिंजेंसी अप्रोच की, फॉर एग्जांपल कि कॉन्टिंजेंसी प्लानिंग जिस तरह होती है. जी, कॉन्टिंजेंसी दोनों में होती है, दोनों में. देखो कॉन्टिंजेंसी का मतलब क्या होगा यार, फॉर एग्जांपल वी टॉक्ड अबाउट अ प्रॉब्लम व्हिच वाज स्ट्रक्चर्ड. मार्केट गए और आपने अब घर वापस जाना है, दिस इज अ स्ट्रक्चर प्रॉब्लम. जी ठीक है. एंड नॉर्मली आप क्या करते हो कि आप अपनी गाड़ी पे जाते हो, आपने घर से मार्केट जाना है, अब अपनी गाड़ी पे जाते हो, दिस इज अ प्रोग्राम डिसीजन बिकॉज यू हैव अ स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम. नाउ द सिचुएशन इज सच दैट योर कार broke down and it's not working. Now situation is that. Ab contingency planning kya hogi? Plan B. Ab at the spot brainstorm karoge ki ab maine kya karna hai. Ab aap ho sakta hai second preference is going to be ki aap Uber ya Cream kara lo. Or you can ask somebody to come and pick you up and kuch kar. The third contingency plan can be ki aap local van pe chale jao. The fourth can be aap paidal nikal jao. ठीक है, the problem is structured. जी. But how to solve that problem? If there are different situations, you're going to have plan A. If it is not working, plan B, plan C, plan D. That is contingency. Okay, sir. जी, any other question, please? जी हसन. नो नो सर, वो सॉरी गलती से म्यूट हो गया, अनम्यूट हो गया, सॉरी. कोई बात नहीं. सो हम हमारा जो कल का है, कल इंशाल्लाह हम वी विल ट्राई एंड फिनिश आवर मैनेजमेंट पार्ट, ताकि फिर हम जो है मार्केटिंग और उसके लिए जो सप्लाई चेन के लिए वो भी रखें. एंड प्लीज साथ साथ क्वेश्चंस पूछते रहो, एंड एंड में कोई इशू हो तो आप मुझे लाजमी बताना. वी हैव टू गो विद द स्पीड, मुझे पता है, बट दिस इज हाउ ऑब्वियसली दिस इज द बेस्ट वे वी कैन डू. सो स्टिल एट द एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम तो मैं इंशाल्लाह आपको वो फर्दर गाइड कर दूंगा. नो मोर क्वेश्चंस. सर हमें बुक्स कौन सी फॉलो करनी चाहिए इसके लिए, मैनेजमेंट के लिए? बुक्स आपको, अगर आप में से कोई एक बंदा मुझे ईमेल भिजवा दे जो बाकियों को सर्कुलेट कर सकता हो, मेरा ग्रुप में नंबर आपके पास है, यू कैन सेंड मी योर ईमेल्स. अगर तो सर्कुलेट कर सकते हैं ठीक है, नहीं तो मुझे आप भिजवा दो, मैं आपको जो भी बुक्स हैं वो सारी भिजवा देता हूँ, सॉफ्ट कॉपी में भिजवा देता हूँ. ओके सर.
जी, एनी अदर क्वेश्चन और क्वेरी? ठीक है, थैंक यू वेरी मच एंड आई एम गोइंग टू सी यू इंशाल्लाह टुमारो. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज.